ਵਈ ਹੁਣ ਲੱਭ ਕੇ ਵੀਡੀਓ ਹੁਣ ਚੱਲਦੀ ਆ ਕਿ ਪੋਸਟ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਰ ਚੱਲ ਪਿਆ ਸਰ ਰਾਨੀ ਹੈਲੋ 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 ਫਰੈਂਡ ਗੁੱਡ ਈਵਨਿੰਗ ਸੌਰੀ ਪਹਿਲੇ ਥੋੜਾ ਸਾ ਇਸ਼ੂ ਆ ਗਿਆ ਥਾ ਕੁਛ ਆਪਕੋ ਵਰਕਿੰਗ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਯੈਸ ਅਗੇਨ ਹਮ ਆ ਚੁਕੇ ਹੈ ਹਮਾਰੀ ਗੈਸਟ ਕੇ ਸਾਥ ਏਕ ਲੇਟਸ ਸਵੀਟ ਗਰਲਸ ਯੈਸ ਸੋ ਹੁਣ ਹੈ ਇਹ ਸਬਸੇ ਸ਼ੈਤਾਨ ਮੈਡਮ ਏਕ ਸ਼ਿਜੂ ਸ਼ਿਜੂ ਔਰ ਇਹ ਗੁੱਡ ਗਰਲ ਔਰ ਇਹ ਥੋੜੀ ਸੀ ਨੋਟੀ ਨੋਟੀ ਗਰਲ ਔਰ ਪੂਰਾ ਸ਼ੋਅ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਮਾਲੂਮ ਪੜਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਫਿਰ ਨੋਟੀਸ ਕੋ ਬੋਲ ਰਹਾ ਹੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਰੁਕਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਾਕੀ ਫਰੈਂਡ ਆਪਕੋ ਐਡਵਾਂਸ ਹੈਪੀ ਈਦ ਮੁਬਾਰਕ ਈਦ ਮੁਬਾਰਕ ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਰਾਤ ਸ਼ਾਮ ਕੋ ਮਾਲੂਮ ਪੜੇਗਾ ਫਾਈਨਲ ਤੋ ਬਟ ਹਮਾਰੀ ਟੀਮ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਈਦ ਮੁਬਾਰਕ ਆਪਕੋ ਬਹੁਤ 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 ਐਂਡ ਸੈਕਿੰਡ ਮਾਈ ਫਰੈਂਡ ਕੱਲ੍ਹ ਜੋ ਬਹੁਤ ਤੇਜ਼ ਹਵਾ ਆਂਧੀ ਤੂਫਾਨ ਕਹਿ ਲਓ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਾ ਆਇਆ ਥਾ ਪੰਜਾਬ ਮੇਂ ਬਹੁਤ ਡੈਮੇਜ ਕਰ ਕਰ ਗਿਆ ਤੋ ਕੁਛ ਲੋਸ ਵੀ ਹੋਈ ਲਾਈਫ ਤੋ ਹਮਾਰੀ ਟੀਮ ਕੀ ਤਰਫ ਸੇ ਕੌਂਡੋਲੈਂਸ ਫੈਮਿਲੀ ਕੇ ਸਾਥ ਹੈ ਔਰ ਜੋ ਇੰਜਰਡ ਹੈ ਫਰੈਂਡ ਗੈਟ ਵੈਲ ਸੂਨ ਹਮਾਰੀ ਟੀਮ ਵੀ ਉਨਕੇ ਤਰਫ ਸੇ ਪ੍ਰੇਅਰ ਕਰੇਗੀ ਕਿ ਵੋ ਭਗਵਾਨ ਕਰੇ ਉਨ ਜਲਦੀ ਸੇ ਆਪਣੇ ਠੀਕ ਹੋਕਰ ਘਰ ਮੇਂ ਆ ਜਾਏ ਓਕੇ ਰਵੀ ਸਰ ਸਟਾਰਟ ਅ ਸ਼ੋ ਪਲੀਜ਼ ਸਰ ਬਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਹੈ ਗ੍ਰੇਟ ਜੀ ਹਨੀ ਕਲੋਤਰਾ ਆਮ ਫਾਸਟ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਸੈਂਬੀ ਹੈਲੋ ਸਰ ਹਾਏ ਰੋਕਿੰਗ ਕਲਾਸ਼ ਹਾਏ ਸਰ ਐਮ ਹਰੀ ਕਿਸ਼ੋਰ ਹੈਲੋ ਸਰ ਰੋਹਿਤ ਨੈਸ ਹਾਏ ਸਰ ਹੈਲੋ ਡੈਡਲੀ ਸਨਾਈਪਰ ਲਾਈਵ ਹੈਲੋ ਸਰ ਮੀ ਐਂਡ ਮਾਈ ਫਰੈਂਡਸ ਸਟਾਰ ਡੌਗ ਰੈਸਕਿਊ ਟੀਮ ਐਂਡ ਹਾਊ ਟੂ ਸਪੈਂਡ ਡੋਨੇਸ਼ਨ ਮਨੀ ਪਲੀਜ਼ ਸਰ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕੇ ਰੂਲਸ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਫ ਹੈ ਅਗਰ ਆਪ ਐਨ ਜੀ ਓ ਰਜਿਸਟਰਡ ਵੀ ਕਰਵਾਉਣਾ ਚਾਹਤੇ ਹੋ ਤਾਂ ਬਹੁਤ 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 ਕੁਛ ਕਰਨਾ ਪੜ ਰਿਹਾ ਹੈ ਬਹੁਤ ਦੋ ਕੇ ਰੂਲਸ ਸਟ੍ਰਿਕ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਛ ਐਨ ਜੀ ਓਜ਼ ਗਲਤ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਉਸ ਲਈ ਤੋ ਸਹੀਓ ਕੋ ਵੀ ਖਾਮੀਆਜ਼ਾ ਬਾਹਰ ਸੇ ਭੁਗਤਨਾ ਪੜ ਰਿਹਾ ਲੇਕਿਨ ਆਪ ਮਾਈ ਫਰੈਂਡ ਯਹਾਂ ਵੀ ਹੋ ਆਪ ਕੰਟੀਨਿਊਸ ਕੰਮ ਕਰਤੇ ਰਹੀਏ ਜਿਤਨੀ ਹੋ ਸਕੇਗੀ ਹਮ ਆਪਕੇ ਉਹ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਜੁਗਾੜ ਕਰੇਂਗੇ ਪ੍ਰਮੋਸ਼ਨ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਨਹੀਂ ਤੋ ਆਪਕੋ ਗੋਲਡਨ ਹਾਰਟਡ ਪਰਸਨ ਮਿਲ ਜਾਤੇ ਹੈ ਬਸ ਆਪਕਾ ਮਨ ਆਪਕਾ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਵਿਜ਼ਨ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਆਪਕੋ ਗੁੱਡ ਪਰਸਨ ਮਿਲ ਜਾਏਂਗੇ ਵੈਸੇ ਵੀ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਮੇਂ ਸਿਰਫ 20% ਲੋਕ ਹੀ ਬੁਰੇ ਹੋਤੇ ਹੈ ਬੁਰੇ ਹੈ ਔਰ 80% ਅੱਛੇ ਹੀ ਲੋਕ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਵੋ 20% ਇਤਨੇ ਬੁਰੇ ਹੈ ਕਿ ਵੋ 80% ਲੋਕੋਂ ਕੋ ਜੀਨੇ ਨਹੀਂ ਦੇਤੇ ਆਰਾਮ ਸੇ ਬਸ ਯਾ ਉਨਕੋ ਇਮੇਜ ਖਰਾਬ ਕਰ ਦੇਤੇ ਹੈ ਤੋ ਸਰ ਯਾ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਲੋਕ ਹੈ ਆਗੇ ਸਰ ਫ੍ਰੀ ਫਾਇਰ ਹੈਲੋ ਸਰ ਸਚਿਨ ਪਾਂਡੇ ਮੇਰੀ 1 month ਓਲਡ ਲੈਬ ਉਸਕੀ ਅਭੀ ਤੱਕ ਡਿਵਾਰਮਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਹੈ ਤੋ ਉਸੇ ਫਸਟ ਡੋਜ਼ ਕਿਤਨਾ ਦੂੰ ਸਰ ਬੋਡੀ ਵੇਟ ਕੇ ਹਿਸਾਬ ਸੇ ਸਰ ਕਭੀ ਵੀ ਡਿਵਾਰਮਿੰਗ ਸਮੇਂ ਕੇ ਹਿਸਾਬ ਸੇ ਥੋੜੀ ਹੋਤੀ ਹੈ ਬੋਡੀ ਵੇਟ ਅਗਰ 10 kg ਹੈ ਤੋ ਇੱਕ ਟੈਬਲੇਟ 20 kg ਕੇ ਆਸ ਪਾਸ ਹੈ ਤੋ 2 ਗੋਲੀ ਦੀਜੀਏ ਅਗਰ 30 kg ਕੇ ਆਸ ਪਾਸ ਹੈ ਤੋ 3 ਗੋਲੀਆਂ ਦੀਜੀਏ ਸਰਦਾਰ ਡਿਟੇਲ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆਪਕੋ ਹਮਾਰੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ ਮਾਈ ਫਰੈਂਡ ਹਮਾਰਾ ਐਪ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਜ਼ਰੂਰ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕੀਜੀਏ ਆਈਫੋਨ ਐਂਡਰਾਇਡ ਫੋਨ ਦੋਨੋਂ ਪਰ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਵਾਲੋਂ ਕੇ ਜਵਾਬ ਆਪਕੋ ਹਮਾਰੀ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਮੇਂ ਮਿਲ ਜਾਏਂਗੇ ਸਰਚ ਕਰਨਾ ਹੈ ਨਾਰਮਲ ਸਾ ਅਗਰ ਡੌਗ ਖਾ ਪੀ ਨਹੀਂ ਰਹਾ ਡੌਗ ਕੋ ਸਕਿਨ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਕੁਜਾ ਰਹਾ ਹੈ ਡੌਗ ਕੋ ਜ਼ੁਕਾਮ ਹੈ ਡੌਗ ਕੋ ਲੂਜ਼ ਮੋਸ਼ਨ ਹੈ ਵਾਮਿਟਿੰਗ ਹੈ ਭਗਵਾਨ ਨਾ ਕਰੇ ਕੋਈ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋ ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਹੋ ਤੋ ਹਮਾਰੇ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਆਪਕੋ ਹੈਲਪ ਕਰੇਂਗੇ ਬਸ ਆਪਕੋ ਫੋਨ ਮੇਂ ਹਮਾਰਾ ਐਪ ਰੱਖਣਾ ਹੈ ਔਰ ਉਸਕੋ ਕੰਟੀਨਿਊਸ ਆਪ ਉਸਮੇਂ ਸਰਚ ਕਰ ਕਰ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਔਰ ਵੀਡੀਓ ਪੂਰੀ ਡਿਟੇਲ ਮੇਂ ਔਰ ਡੈਮੋ ਕੇ ਸਾਥ ਹੋਂਗੇ ਸਰਦਾਰੀ ਪ੍ਰੋਡਕਸ਼ਨਸ ਪ੍ਰਾਈਸ ਆਫ ਅਲਾਸਕਰ ਮੈਲਾ ਮੋਟਸ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਤੋ ਸਰ ਵਹੀ ਦੋ ਬੇਟੀ ਸਵਾ ਦੋ ਬੇਟੀ ਕੇ ਕਰੀਬ ਹੋਤਾ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਆਪਕੋ ਇੰਪੋਰਟ ਹੀ ਕਰਵਾਨਾ ਪੜੇਗਾ ਤੋ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਕਈ ਆਦਮੀ ਜਾਂ ਕਈ ਬਰੀਡਰਸ ਹਮਾਰੇ ਹਸਕੀ ਕੇ ਸਾਥ ਕ੍ਰੋਸ ਬਰੀਡਿੰਗ ਵਾਲੇ ਜੋ ਡੋਗੀ ਦੇ ਰਹੇ ਹੈ ਉਸਕੋ ਆਪ ਨਾ ਲੇ ਪਲੀਜ਼ ਅਬ ਜੋ ਵੀ ਲੇ ਔਰ ਇਤਨੇ ਕਾ ਤੋ ਬਜਟ ਹੋਣੇ ਹੀ ਚਾਹੀਏ ਤਭੀ ਇੱਕ ਓਰਿਜਨਲ ਬਰੀਡ ਆਪਕੋ ਮਿਲ ਪਾਏਗੀ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਆਪ ਧੋਖੇ ਮੇਂ ਰਹੋਗੇ ਖੁਦ ਵੀ ਔਰ ਜੇ ਆਪ ਫੀਮੇਲ ਲੇ ਰਹੇ ਹੋ ਤੋ ਨੈਕਸਟ ਜਿਨ ਜਿਨ ਲੋਕੋਂ ਕੋ ਆਪ ਦੋਗੇ ਵੋ ਵੀ ਉਨਕਾ ਵੀ ਬਰੀਡਿੰਗ ਟਾਈਮ ਜਾਂ ਜੈਸੇ ਵੀ ਲਗਾ ਲੋ ਵੋ ਧੋਖੇ ਮੇਂ ਰਹੇਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸਕੋ ਇਹ ਹਸਕੀ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੁੱਕ ਲਾਈਟ ਹੋਤਾ ਹੈ ਤੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਹਮਾਰੇ ਫਰੈਂਡਸ ਹਮਾਰੇ ਭਾਈ ਜੋ ਹਮਾਰੇ ਫੀਲਡ ਮੇਂ ਹਮਾਰੇ ਹੈ ਤੋ ਉਸਕੋ ਹਸਕੀ ਕੇ ਸਾਥ ਮਿਕਸ ਕਰ ਦੇਤੇ ਜੈਸੇ ਕਿ ਇਹ ਬਰੀਡ ਹੈ ਇਸਕੋ ਲਾਸਾ ਕੇ ਸਾਥ ਆਪ ਲਾਸਾ ਕੇ ਸਾਥ ਇਸਕੋ ਮਿਕਸ ਕਰ ਦੇਤੇ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਫਰੈਂਡ ਬਟ ਇਹ ਅਲਾਸਕਨ ਹੈ ਉਸਕੋ ਆਪ ਡਬਲ ਕੋਟ ਸ਼ੈਫਰਡ ਜੈਸੇ ਬਾਲ ਹੋਤੇ ਹੈ ਵੈਸੇ ਆਪ ਕਹਿ ਸਕਤੇ ਹੋ ਤੋ ਵੋ ਸਮੂਥ ਕੋਟ ਨਹੀਂ ਹੋਤਾ ਹੈ ਉਹ ਲਗਭਗ 2.5 lakh ਕੇ ਆਸ ਪਾਸ ਜੈਨੂਇਨ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਹੋਤੀ ਹੈ ਗੇਮਿੰਗ ਕੋਟ ਹੈਲੋ ਸਰ ਹਾਈ ਸਰ ਰਾਜਨ ਰਾਜ ਥਾਪਾ ਹੈ ਸਰ ਫ੍ਰੀ ਫਾਇਰ ਵਟ ਇਜ਼ ਵਟ ਇਜ਼ ਬਰੀਡ
ये एक शिरजू ब्रीड है सर, जो कि कौन सी महारानी के नाम पे है? ये एक चाइनीज ब्रीड है माय फ्रेंड, और चाइनीज की, चाइना की बहुत ही सुंदर महारानी थी शुजू, उसी के नाम पर ये बना। और कहा गया है कि ये जो इनके यहाँ स्पॉट होता है व्हाइट कलर की मार्किंग, लगभग हर एक के इस पे अगर व्हाइट है तो गोल्डन है, एक हमारे नीचे मैडम है, तो ये भगवान बुद्ध की बहुत प्रिय ब्रीड थी और उन्होंने किस किया था यहाँ पर इनके माथे पर, और ये तभी से लगभग हर शिवजू के माथे के ऊपर कहीं दाएं बाएं वो मार्किंग होगी। तो चाइनीज लोग इसको बहुत लकी मानते हैं, गिफ्ट देना विच मीनिंग कि ये आप किसी को ब्लेसिंग दे रहे हो, तो ये काफी पसंद किए जाते हैं मैरिज, एनिवर्सरी, बर्थडे, ग्रेजुएशन, हर एक मौके पर गिफ्ट देना लड़कियों की पहली पसंद है। टेक्निकल गुरु जी, हाय सर। हेलो दिवेश मिस्त्री सर जी, 2.5 मंथ ढाई मंथ का शिशु पपी है, उसमें टिक बहुत ज्यादा है सर, क्या करूं जिससे टिक कम्प्लीटली रिमूव हो जाए? सर आपने, मैंने अभी थोड़ी देर पहले एक अनुरोध किया हुआ आपसे, एक अनुरोध किया था कि प्लीज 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 हमारी एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कीजिए। आपके सवाल का जवाब 4 वीडियोस में दिया हुआ है मैंने, उसमें से 3 वीडियो तो रिसेंटली है, पूरी डिटेल में हर एक चीज का हल, शैम्पू भी उसका हल है, रीढ़ की हड्डी पर डालने वाली दवाई स्पॉट ऑन भी उसका हल है, स्प्रे भी उसका हल है, डेमो के साथ वीडियो है माय फ्रेंड। हाथ जोड़कर बेनती है, एप्लीकेशन हमारा ऐप जरूर डाउनलोड करो, आईफोन एंड्रॉइड फोन दोनों पर अवेलेबल है। सचिन पांडे, मेरी 1 मंथ ओल्ड लैब, उसकी अभी तक हो गया सर। अधिराज पगारे, हाय सर। अभिमान्यु प्रताप सिंह, हेलो ब्रदर। आयुष जैन सर, Is regular dog feed is same good feed or non-veg? बिल्कुल सर, बहुत ही बढ़िया होती है, लगभग कोशिश की जाती है कि non-veg की तरह ही सभी complete nutrition उसमें हो। तो आप non-veg feed नहीं देना चाहते तो भी कोई बयान, आप veg feed dog को जरूर दीजिए। जसप्रीत सिंह, हेलो सर। रवन सराम, हेलो सर। रॉकिंग कैलाश, हाय, आई लाइक योर चैनल सर। थैंक यू। हरप्रीत सिंह सैम्बी, हेलो पाजी, कितना ठीक ठाक हो? रिप्लाई मिलती ग्रेट माय फ्रेंड, थैंक यू। आवास राजा, हाय सर। हेलो। हनी कलोत्रा, सर मेरे पग का हेड बड़ा नहीं हो रहा, क्या करूं? पग का हेड, हेड तो सर ऐसे नहीं होता कि इसका ज्यादा बड़ा हो, मदर फादर के पे भी डिपेंड करता है कि कैसे इसके मदर फादर हैं, बट फिर भी आपकी हेड की ग्रोथ करना चाहते हो तो इसको मिल्की बोन दे सकते हो, चुइंग करेगा तो कैल्शियम, इसका मतलब फेस की जो जोर लगेगा तो इसका बड़ा हो सकता है। एक हमारा वीडियो है हाउ टू ग्रो योर डॉग हेड एंड बॉडी के नाम से, एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कीजिए माय फ्रेंड। और मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि पग कभी भी ज्यादा बड़े हेड वाले नहीं होते, उल्टा जब ये थोड़े बड़े हो जाते हैं ना 1 साल के आसपास, तो इनको भी आप कभी कॉलर पहनाओगे ना तो कॉलर कभी कभी निकल जाता है, इनको चेस्ट बेल्ट वगैरह या हार्नेस वगैरह पहनाई जाती है। भोलू डाका, रामराम भाई जी, रामराम जी। हरी किशोर, सचिन पांडा गिव हिम अकॉर्डिंग टू दिस हिज वेट। मनालिशा बोरो, हाय सर। हेलो। सृष्टि विश्वकर्मा, मेरी 1.5 ईयर की फीमेल लैब्राडोर है, उसे सुडो प्रेगनेंसी हो जाती है, हो गई है, व्हाट शुड आई डू एंड रिमूविंग ओवरीज डॉग अफेक्ट देयर हेल्थ? इसका कोई इफेक्ट नहीं होता वैसे, कई फीमेल को ऐसे लगता है कि मैं बच्चे देने वाली हूँ अभी, तो वो सेम प्रोसेस करेगी जैसे प्रेग्नेंट फीमेल होती है, तो दूध भी उतार लेगी, आपको पेट भी ऐसे लगेगा कि अभी बच्चे हैं इसके अंदर, बट ये एक ब्रीडरों ने या आम पब्लिक ने नाम दे ही दिया इसको कि ये सुडो प्रेगनेंसी बोली जाती है, जिसे फेक प्रेगनेंसी बोल सकते हो आप, तो इसमें हेल्थ में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। जैसे आप नियर अबाउट अंदाजा लगाते हो 62 डेज पे पपी देने होते हैं फीमेल ने, या 65 डेज पे आपको लग रहा है कि डन श्योर है कि ये सुडो प्रेगनेंसी है, तो आप उसका बॉडी वेट करके उसकी डीवॉर्मिंग कर दीजिए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। आशुतोष पनेरू, सर मैंने रॉटवाइलर मेल लेने का फाइनल कर लिया, मेरे माइंड में जर्मन शेफर्ड भी था लेकिन अब मैंने रॉटवाइलर को फाइनल कर ही दिया है, मुझे गाइड करो कि रॉटवाइलर को
मेंटेन कैसे कर सकते हैं? कुछ ज्यादा मुश्किल नहीं है माय फ्रेंड। रॉटवाइलर ब्रीड, रॉटवाइलर ब्रीड समय मांगती है आपसे, समय देना चाहिए, बहुत जरूरी है। क्योंकि बड़े घर में ये रहना पसंद करते हैं, छोटे अपार्टमेंट में रखोगे तो सुबह शाम लंबी वॉक की जरूरत है। वैसे ज्यादा कंफर्टेबल बड़े घर में है, बाल छोटे होते हैं, ज्यादातर इनको बस प्रॉपर वैक्सीनेशन करवाओ, इनको बहुत ही कम बीमारियां। एक काफी धाकड़ किस्म की ब्रीड है, गर्मियां सर्दियां बड़े आराम से अपने आप को एडजस्ट कर लेती हैं, बहुत ही प्लस पॉइंट है, जरूर रखिए। बाकी हमारे वीडियोस हैं, एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कीजिए। इससे पहले क्वेश्चन था एक और, उसमें कहा था कि अगर मैं उन ऑपरेशन कर वो वजाइना ही अंदर से निकाल, तो बिल्कुल भी कोई इशू नहीं, अच्छे डॉक्टर के पास जाओगे तो आप ये ऑपरेशन कर सकते हो, सक्सेसफुल होता है। बट प्लीज मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि अच्छे डॉक्टर के पास जाइए जो अच्छे ऑपरेट करते हैं। यस, प्रोफेशनल। शिव शत्रु भाई जी, बुलडॉग प्राइस के है? बुलडॉग सर, आप फ्रेंच बुलडॉग मांग रहे हो तो वो नियर मान के चलो, जैसे क्रीम या व्हाइट कलर के पपी 40-50 विद पेपर, ठीक है जी, 35 तक भी मिल जाता है। जो आप इंग्लिश बुलडॉग या ब्रिटिश बुलडॉग की बात कर रहे हो, वो आपको 80,000 से लेके 1,00,000 तक विद पेपर, मार्किंग, कलर जो आप मांगोगे, एवरी कलर वो मिल जाएगा। रूपी कौर, हेलो सर जी, मैंने आप अपने पग पपी को गुंद तीरा फीड में मिक्स करके दे सकती हूँ क्या? हाँ जी हाँ जी, क्योंकि वो ठंडा ही होता है। वैसे फीड में भी दे सकते हो, उसके पानी में भी, पीने वाले पानी में भी डालकर दे डाल सकते हो, बहुत जरूरी है आजकल। नमन को मोज, आई एम आल्सो डॉग लवर, ग्रेट माय फ्रेंड। गेमिंग स्पोर्ट्स सर, गोल्डन रिट्रीवर के बाल कैसे बड़ा करूं सर? ओमेगा 3 ओमेगा 6 दीजिए किसी भी कंपनी का, उसमें आप सुबह शाम अच्छी कंघी कीजिए तो बालों की ग्रोथ हो जाएगी सर। डेडली स्नाइपर लिव सर, और हम डॉग कैसे हेल्प करें स्ट्रीट डॉग्स को? वी आर फर्स्ट टाइम, प्लीज सर क्लियर माय विजन, लव यू सर। सर आप एक या दो, जितने आप ऐसे तो आप ये काम इतना बड़ा है स्ट्रीट डॉग को केयर करना कि आप बहुत सारे लोग भी लग गए तो भी कम पड़ जाएगा। तो आपके जो भी नियर बाई जिसको बेसिक जरूरत बहुत ज्यादा है, इसको दो तीन भागों में बांटा जाता है, कि बेसिक होता है, एक बैडली होता है और एक इमरजेंसी होता है। तो आप उस हिसाब से चले कि किसको बहुत ज्यादा जरूरत है वहां से स्टार्ट कीजिए। जितने डॉग आप केयर कर पाओगे तो दो या तीन टाइम या चार टाइम जो भी आप उनकी एज के हिसाब से खाना दीजिए। देन अगर आपको हमसे कोई जरूरत है, हमसे हेल्प चाहिए, तो आप हमारी IVR टीम नंबर पर कॉल कर सकते हो। ओके सर, आगे सर, फ्लश टास्क कोलकाता, रेनू, हाय ब्रदर, मुझे एक अच्छा पपी चाहिए होम में पालने के लिए। होम में ऐसा है सिस्टर की अगर आपको जरूरत है इंडोर ब्रीड की, तो उसमें ये ब्रीड अच्छी है, लासा एप्सो अच्छी है, कल्चर पॉम, मेचर पॉम, पोमेरेनियम, शीजू, पैकनीज भी हमने दिखाई थे, बीगल, ये आजकल ब्रीड अच्छी ट्रेंड में चल रही है। लेकिन अगर आपको थोड़ा बड़ा डॉग चाहिए, जर्मन शेफर्ड आप ले सकते हैं, अमेरिकन बुली, वैसे एक डिपेंड है आपका घर का साइज क्या है, उस हिसाब से आप डॉग रखिए, ज्यादा आपके पास समय कितना है। साहिल तेजपाल, हेलो सर, मेरे पास अमेरिकन बुली फीमेल है, उसकी एज 6 मंथ है, वो सिर्फ 2 टाइम फीड खाती है दिन में, सर मैं क्या करूँ सर? आजकल गर्मियां है, टाइम खाती है तब भी बेस्ट है सर, क्योंकि इतनी गर्मी में कई कई कुत्ते तो खाते नहीं है, उनको लीवर टॉनिक तरह तरह की चीजें देनी पड़ रही है, तो थोड़ा सा आप भी एफर्ट दे सकते हो। आप एप्लीकेशन माय फ्रेंड जरूर डाउनलोड कीजिए, एक वीडियो है मेरा व्हाट शुड आई डू इफ माय डॉग इज नॉट ईटिंग, प्लीज वो वीडियो देखिए, आपके बहुत सारे सवालों के जवाब है। ब्रेन गेमिंग सर, मेरे पास भी शिजू है फीमेल, उसको 1 मंथ हुआ है, उसकी मिल्क, उसे मिल्क दे सकते हैं क्या सर? सर ऐसे है कि 1 मंथ तक तो फीमेल या मेल है जो भी सर आपके पास, वो मदर का ही फीडिंग करती है, बट उसके बाद आप सेरेलैक स्टार्ट कर सकते हो, फिर उसको आप स्टार्टर फूड अच्छी कंपनी का स्टार्ट कर सकते हो। मिल्क आप जो गाय का या भैंस का देना चाहते हो वो मत देना है। चिराग बलूजा सर, पाकिस्तानी बोली को मोटा कैसे करें? वो तो मोटे होते हैं जी, उसको वो तो मोटे ही होते हैं, हैवी होते हैं काफी। एक वीडियो है मेरा
हमारा हाउ टू ग्रो योर डॉग हेड एंड बॉडी के नाम से हमारा ऐप जरूर डाउनलोड कीजिए माय फ्रेंड। ये सवाल का जवाब पूरी डिटेल में दिया हुआ है। प्रदीप राउत, हेलो सर, आई एम फ्रॉम ओडिशा। हेलो हनी क्लोत्रा, पग का हेड नहीं हैवी हो गया सर। सुखदेव सिंह, लैब्राडोर 1 ईयर ओल्ड, ठंडे क्लाइमेट से गर्मी में लाया, हेयर फॉल प्रॉब्लम, खाना नहीं खा रहा, वेट कम हो रहा है, अग्रेसिव हो रहा है, सर क्या करें? ठंडे से गर्मी में लाने का जो आपने 3-4 रीजन दिए वो है, उसमें ज्यादा सहमत नहीं हूँ। हेयर फॉल होना वेदर से डिपेंड नहीं होता, वो ऑब्वियसली आजकल डॉग का हेयर फॉल हो रहा है तो हमारे जो ऊपर कॉलम चल रहे हैं उसमें एक एंटी हेयर फॉल, अगर आप हमारी वेबसाइट खोलोगे www.bholashola.com वहां पर एक एंटी हेयर फॉल के नाम से बैनर है, उसको क्लिक कीजिए, आपको सारी प्रॉब्लम का हल हो जाएगा। अगर डॉग खाना नहीं खा रहा तो अभी माय फ्रेंड लीवर टॉनिक की हेल्प लीजिए, टॉपिंग कीजिए, पूरा वीडियो है मेरा व्हाट शुड आई डू इफ माय डॉग इज नॉट ईटिंग, वो वीडियो पूरी डिटेल में माय फ्रेंड आप देखिए। तीसरा क्या था, डॉग एग्रेसिव हो रहा है। एग्रेसिव के बहुत सारे कारण होते हैं, डॉग की डिवॉर्मिंग ना करना, डॉग को समय ना देना, हीट में जब डॉग आ जाए तब मीटिंग ना करवाना, उस पर भी मेरा एक वीडियो है व्हाई माय डॉग इज अग्रेसिव। प्लीज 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 आई रिक्वेस्ट यू माय फ्रेंड, हाथ जोड़ता हूं यार, एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड करो, आपके सवालों के जवाब ऑलरेडी वहां है विद डेमो, और क्या चाहिए आपको माय फ्रेंड, समझाया पूरी बात की, इसको ये कारण है ये कारण है। हरप्रीत सैम्बी, हेलो भाई, क्या हाल है? हेलो अंकुर कुमार, हाय सर, मेरे पास ईएसडी है, वो 10 मंथ का है सर, वो अपनी पोटी खा लेता है, मैंने उसकी डिवॉर्मिंग भी टाइम टाइम करता हूँ, कोई सजेशन दीजिए? उसका एक और आप ट्राई कर सकते हैं, आप उसको कैल्शियम देना स्टार्ट कीजिए किसी अच्छी कंपनी का। अगर डिवॉर्मिंग, देखो डिवॉर्मिंग सर करना जरूरी है, अलग बात है क्या हम सही सक्सेसफुल डिवॉर्मिंग कर रहे हैं, एक तो डिवॉर्मिंग एक होती है सक्सेसफुल डिवॉर्मिंग, इस दोनों में बहुत फर्क है। तो डिवॉर्मिंग प्रॉपर बॉडी वेट, अगर आपने प्रॉपर बॉडी वेट किया है तो समय चेंज करके देखिए, सुबह की बजाय शाम को करके देखिए डिवॉर्मिंग, ये भी एक मात्रा है, लेकिन अच्छी कंपनी का कैल्शियम साथ में जरूर दीजिए। एनिमल लवर सर, गद्दी डॉग का क्या प्राइस है? हाँ जी, गद्दी डॉग सर जो होते हैं हिमालयन गद्दी, वो तो 15-20 से स्टार्ट हो जाते हैं। टीएम गद्दी जो लॉयन हेड आप मांग रहे हो वो 50, 60, 70, 1 लाख तक भी चले जाते हैं। सुभद्रा सरदार, सर मेरा लैब्राडोर रिट्रीवर फीमेल डॉग 15 मंथ ओल्ड है, बट हीट पे नहीं आ रही सर, कैल्शियम एंड डॉग फूड दे रहा हूँ। कैल्शियम की जरूरत नहीं होती जब डॉग हीट पर नहीं आता, तो अंदरूनी कमियां होती हैं, मल्टी विटामिन देना बहुत जरूरी होता है। डॉग फीड आप जरूर दीजिए, लेकिन मल्टी विटामिन जरूर दीजिए, किसी भी कंपनी का मल्टी विटामिन का से आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। उबले हुए अंडों का सफेद, उबले हुए अंडे भी दे सकते हो, सफेद पोर्शन भी उसका आप दे सकते हो, बाकी डॉग फीड आप दे रहे हो लेकिन टाइम टू टाइम पेट के कीड़ों की दवाई देते रहना प्लीज। द अल्टीमेट पेट्स, हेलो सर, हाय, गडीपे विग्नेश सर, माय पग ऑलवेज बाइट क्लोथ्स एंड टीयर्स इट, शी इज टुडे 1 ईयर ओल्ड। एक तो आदत कह सकता हूँ उसकी ऐसी बन चुकी है, दूसरा अगर आप डिवॉर्मिंग नहीं उसकी करते तो भी एक कारण है, ये दो ही कारण है, अदरवाइज डॉग इतनी अडल्ट एज में जाकर कोई ऐसी गलत हरकत नहीं करेगा, लेकिन वो एक होता है हम शुरू से कुछ कहते नहीं है तो जैसे हमारा डॉग सर चढ़ जाता है ना, ऐसा ही हो जाता है कभी कभी, तो वो रोकने पर भी रुकता नहीं है। दूसरा कारण है पेट के कीड़ों की दवाई ना देना। कुणाल अखवानी, सर मेरा रॉटवाइलर 7 मंथ का हो गया है, वो बहुत खाता है, मंथ में 30 किलो खा जाता है पावर पैक, उसे कितना देना चाहिए दिन में फीड? आपकी ऐप से ही फीड मंगवाया है सर। एक्चुअली ये जो फीड खाना है ये डॉग की 90% डाइजेस्टिबिलिटी के हिसाब से होता है, लेकिन बहुत अच्छा लगा सुनकर कि आपका डॉग अच्छा खा रहा है, ऑब्वियसली ग्रोथ भी अच्छी कर रहा होगा। एक होता है डॉग खा रहा है पोटी कर देता है, खा रहा है दिन में 4 टाइम खाया या 3 टाइम खाया, 4 बार या 5 बार पोटी कर दिया, तो वो कारण होता है डॉग की डिवॉर्मिंग सही नहीं हुई, कहीं ना कहीं चूक हो गई, बॉडी वेट नहीं चेक कर पाई या समय नहीं प्रॉपर कर पाई या फिर एंड ऑफ द डे वो जिस कंपनी की दवाई थी उसने काम नहीं किया। हिरक बर्मन, ये बहुत जरूरी है।
सर आई वांट टू बाय अ जीएसटी फ्रॉम यू, प्लीज हेल्प मी। जीएसटी मिल जाएगा सर, आप हमारे आईबीआर नंबर है 8289038895, उस पर आप बात कीजिए, आपको अच्छी कंपनी का सॉरी अच्छा हैवी बोन जर्मन शेफर्ड जो हमारे पास राइट नाउ अवेलेबिलिटी होगी आपको फोटो सेंड कर दी जाएगी। चिराग बलूजा, हाय सर। हेलो बिंदास पेट्स, हाय सर, मेक अ वीडियो ऑन हाउ टू कन्विंस पेरेंट्स टू बाय अ डॉग। एक वीडियो है एक्चुअली है हमारा, उसका नाम है व्हाई पेट्स इज इम्पोर्टेंट फॉर अस। वो वीडियो में कुछ जोड़ तोड़ कुछ जुगाड़ मैंने दिखाया है बताया है एक्चुअली आपको, तो एक बार वो वीडियो जरूर देखिए, होप आपको वो अच्छा लगेगा और शायद उसमें से कुछ तरीके आपके काम के आ जाए। अमृतपाल सिंह, अमेरिकन बुली 6th मंथ 18 केजी वेट इज ओके सर। 6 मंथ में 18 केजी ठीक है, क्योंकि गर्मी भी आजकल बहुत है सर। वैभव सर, आई हैव अ क्रॉस लैब, आई वांट टू मेट हर विद अ ओरिजिनल लैब, विल इट सक्सेस? नो सॉरी। प्रेम सिंह ठाकुर, सैन बर्नार्ड फर्स्ट ओनर के लिए कैसा रहेगा सर? अच्छा है, लेकिन बहुत बालों वाली ब्रीड है, बड़ी लार्ज ब्रीड है। और आपका घर या आपका कैसी लोकेशन है आपकी वो देखना बहुत जरूरी है। सीमा सिंह, हाय सर। हेलो प्रदीप रावत, सर ऐप के अंदर उड़ीसा में कोई जीएसडी ब्रीडर है तो डिटेल बताइए सर। उड़ीसा में सर हम खुद डिलीवरी करते हैं भुवनेश्वर में, तो बाकी कोई आपका नियर स्टेशन है तो आप बताइए, या बाय एयर आप हमारे से चाहते हैं जर्मन शेफर्ड अच्छी क्वालिटी का पपी, मीडियम कोट लॉन्ग कोट डबल कोट, तो हम आपको प्रोवाइड कर सकते हैं सर। सर हर्ष, मेरा जीएसडी, मैंने जीएसडी लिया है, उनमें 10 ml वाटर विद 2 scoop ऑफ ह्यूमन सेरेलैक, इज इट राइट? हाँ आप दे सकते हो, वैसे डॉग का सेरेलैक भी आता है वो ट्राई कीजिए, इट्स ज्यादा बेटर है। बाकी जो जहाँ से आपने डॉगी लिया है वो ऑनर या उसके पुराने वो कैसे डॉग को डाइट देते हैं, पहले 5 से 7 दिन लगभग आपको वैसे ही देना है, देन उसके बाद चेंज कर लीजिए। एक हमारा वीडियो है मेरा पपी फीडिंग डाइट चार्ट अप टू एज 90, प्लीज वो वीडियो जरूर देखिए माय फ्रेंड। हरप्रीत सैनी, पग डॉग बेस्ट फॉर फर्स्ट टाइम ओनर सर? यस माय फ्रेंड। प्रभात अनवर, सर लेब्राडोर की प्राइस क्या है सर? लेब्राडोर माय फ्रेंड डिपेंड क्वालिटी, 10-12 हजार से एक नॉर्मल पेट क्वालिटी शुरू होगा, लेकिन बढ़िया क्वालिटी होगा शुरू कुछ 18 हजार के आसपास से। मैडनेस केन सर, गोल्डन रिट्रीवर का प्राइस क्या है सर? गोल्डन रिट्रीवर माय फ्रेंड बोलिए जी। गोल्डन रिट्रीवर फीमेल चाहिए सर, वही 15-17 तक, और मेल 20-25 हजार तक, अच्छी क्वालिटी डार्क कलर। विनीत जैकोब, भैया इसका पेयर कितने में दोगे? सर ये एक्चुअली फीमेल्स हैं, लोगे के दोगे? दोगे दो नहीं नहीं उन्होंने पास, ये फीमेल्स हैं सर, आप मेल लेना चाहते हो साथ में तो आपको ये हम तकरीबन 35 तक पेयर दे सकते हैं, और डिलीवरी चार्जेस एक्स्ट्रा लगेंगे जहां आप मंगवाओ। पंचनन, हेलो सर, आई वांट टू परचेज अ लेब्रा फ्रॉम लेब्रा, इन्फॉर्म मी टू प्राइस इन कोलकाता। सर हमने आपको बताया कि लेब्राडोर स्टार्टिंग रेट 12 हजार है जी, और अच्छी क्वालिटी का लेब्राडोर आप चाहते हैं नियर ये 17-18 हजार का, कोलकाता भी डिलीवरी हो जाएगी सर, जहाँ आप बोलोगे हावड़ा सियालदा वैष्णव, और डिलीवरी चार्ज अलग है माय फ्रेंड। वैष्णव बोराडे, सर आई हैव अ क्रॉस लैब, आई वांट। नीलम चौधरी, सर बेस्ट गार्ड डॉग एंड फैमिली डॉग एज वेल एज बिलो फॉर 2 इयर्स। 2 इयर बिलो फॉर 20,000 या इतना कुछ लिखा है? 2 इयर लिखा सर, 2 इयर 20,000 हो सकता है। 2 इयर 20,000 में मांग रहे हो जी मैम, गार्डिंग और फैमिली डॉग आजकल क्रेज में है, अमेरिकन बुली ब्लू कलर ब्लू आईज, बाकी जे आप जैसे जर्मन शेफर्ड भी है, रॉटवाइलर भी है इसका, और बार्किंग डॉग गोल्डन रिट्रीवर भी है, और फैमिली डॉग भी है ये। कुणाल लखमानी, सर मैंने रॉटवाइलर घर बैठे। प्रिंस म्यूजिक, सर डबल कोट जीएसडी चाहिए बैंगलोर में केसीआई एंड माइक्रोचिप के साथ।
मिल जाएगा सर। प्राइस डबल कोट जो प्योर टी के लिए तो 40-50 हज़ार ही आपको खर्चने पड़ेंगे सर, विद पेपर विद डिलीवरी। कुणाल सिंह का सर हो गया जी है सर, सर मेरा रोड मेरे जहाँ बैठा है वहाँ बहुत गंदी स्मेल आती है, वीक में 3 बार बात कराता हूँ सर, फिर भी ज्यादा भी बात नहीं करवाना चाहिए, तो भी स्मेल आने लगी। यस, बॉडी से स्किन की प्रॉब्लम चालू हो जाती है, तभी भी ज्यादा बदबू आएगी। आप 2 बार वीक में बात दीजिए। आजकल तो डॉग का जैसे स्प्रे आते हैं, परफ्यूम टाइप आते हैं डॉग के, आप बॉडी ऑर्डर के लिए पाउडर भी आते हैं, बहुत सारी चीजें ऐसी आती हैं, बट डॉग का बॉडी है कहाँ से, बदबू कहाँ से आ रही है। एक सबसे बड़ा कारण होता है कि कान, एक होता है माउथ, देन होती है बॉडी, कहाँ से स्प्रे आ रही है, बदबू आ रही है, वो जरूर आइडेंटिफाई कीजिए। व्हाट इज द प्राइस ऑफ जर्मन शेफर्ड एंड डॉबरमैन? जर्मन शेफर्ड और डॉबरमैन वर्सेस सर एक दोनों डिफरेंट ब्रीड हैं। जर्मन शेफर्ड आपको 15 से लेके 50 तक, उससे ऊपर भी मिल जाएगा, और डॉबरमैन जो अच्छे पपी हैं वो 30,000 से स्टार्टिंग ही होगी, जिसकी टेल क्रॉप की होगी। डी आर टर्मिनेटर प्रो एनी पपीज फॉर अडॉप्शन? वो आपको हमारे ऐप में जो फ्री डॉग सेक्शन है ना माय फ्रेंड, वहाँ आपको चेक करना होगा, क्योंकि वहाँ बहुत सारे हमारे फ्रेंड हैं जो अपना डॉग फ्री में डालते रहते हैं। प्लीज गीत सोनी। केशव श्रीवास्तव जी, हाँ जी, जयपुर में सर्वाइव कर सकता है सर? हाँ जी सर, पॉजिटिव डिग्री टेम्परेचर में करेगा, आप लो तो सही, बिल्कुल करता है सर। कुणाल हवाई सर, 7 मंथ रॉड का क्या वेट होना चाहिए? सर यही कुछ राउंड, अगर तो बढ़िया रॉट और बढ़िया रॉट वाइलर है तो 25 से ऊपर जा सकता है, अदरवाइज 15 से 20। गर्मी आजकल बहुत है एक्चुअली माय फ्रेंड, थोड़ा डॉग स्लो बॉडी वेट पिक करते हैं। आकाश जसानी, 3 मंथ के पपी को एक अच्छा वाला डिवॉर्मिंग की दवा बताइए, क्योंकि डिवॉर्मिंग करता हूँ तो भी वॉर्म निकलते नहीं सर। एक्चुअली माय फ्रेंड जो अपना क्वेश्चन किया ये आपने थोड़ा उल्टा कर दिया, बाकी सब ठीक था, 3 मंथ नहीं लिखना था, अगर आप वहाँ बॉडी वेट लिख देते तो मैं आपको एग्जैक्ट बता सकता था कि क्या करना चाहिए, क्योंकि डिवॉर्मिंग कभी भी एज के हिसाब से थोड़ी होती है सर। अच्छी डिवॉर्मिंग बहुत है मार्केट में, बट आप बॉडी वेट जरूर चेक कीजिए, वो बताओ फिर बेस्ट, फिर आपको आपको बता, बाकी हमारी वेबसाइट में है, वहां पर बेंडिस्टार है उसका रिजल्ट अच्छा है, बेंडिस्टार पप है उसका रिजल्ट भी अच्छा है, बॉम ट्रैक उनका रिजल्ट भी अच्छा है, लेकिन बॉडी वेट के बिना सब फील है। तलवीर तरुण सर, मेरी हेल्प कीजिए, मेरा डलमेशियन डॉग बहुत शरारती है, बहुत मुझे खेलने को कहता है रहता है और खेला करता थक जाता है, बट ही इज वेरी क्यूट। मैं बिल्कुल एग्री हूँ। देखो सर, मेरे ऑलरेडी 2-3 वीडियोस हैं इस टॉपिक के ऊपर। एक तो होता है कि मुझे पप्पी ये वाला क्यूट लगता है, ये लेना है। दूसरा, हम दूसरा सिक्के का दूसरा पहलू नहीं देखते कि वो जो पप्पी की हम बात कर रहे हैं डॉगी की, मेरा घर कितना बड़ा है, मेरे पास समय कितना है, क्या वो पूरी 10-12 साल लाइफ हंसी खुशी मेरे घर में रहेगा, टाइम जो उसकी बेसिक जरूरतें हैं क्या मैं उसको पूरी कर पाऊंगा, हम ये क्वेश्चन कभी नहीं देखते। यहां जाकर फिर प्रॉब्लम आती है, फिर बड़ा डॉग 90% बड़ा डॉग जो मेरे फ्रेंड देते हैं ना किसी को, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती, वो गलत डॉग चूज कर लिया होता है, ये कारण होता है। बाकी जो पुराना ओनर है उसने किसी हिसाब से रखा है, आपसे वो क्या चीजें मांग रहा है बट आप नहीं दे पा रहे उतना समय या उस चीज के, जैसे वो अपने पुराने ओनर को टाइम एक्सपेंड करता था, ये चीजें बहुत इम्पोर्टेंट करती हैं। फ्री डॉग्स तो अभी ये समर वेकेशन चलने वाला है, बहुत लोग देंगे, कई बंदे इसको रख पाते हैं डॉग्स को, कई नहीं तो वो बोल देते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट दे दो, बट मोस्ट इम्पोर्टेंट ट्रेनिंग दीजिए, फिर भी हमें ट्राई करनी है, ट्रेनिंग दीजिए, ट्रेनर की हेल्प लीजिए, आपको जरूर रिजल्ट मिलेगा। श्रीधीर जोशी सर, डॉबरमैन आर गुड गार्ड डॉग? बहुत बढ़िया गार्ड डॉग, एनर्जी डॉग। वसीम अहमद, आई पेड फॉर कॉल बैक फ्रॉम पास्ट 2 डेज, नॉट रिसीव्ड एनी कॉल सर। इसके डीपली अपोलोजाइज माय फ्रेंड, आपने क्यों आप दोबारा एक बार कांटेक्ट कीजिए, हमारे पास फिर कीजिए, व्हाट्सएप नंबर है 8289088895, इसमें आप स्क्रीनशॉट सेंड कर दीजिए कि आपने ऐसा किया, क्योंकि बहुत सारे
हमारे फ्रेंड है जो चेक इन करते हैं HDFC पर, बाद में वहां जाकर पेड नहीं करते, देन लास्ट स्टेप में जाकर रुक जाते हैं, देन फिर इंस्टा मोजो पर पे करते हैं। तो दोनों चीजों से भी जब ऐसा मिक्स होता है तो हमें नोटिफिकेशन नहीं आता, फिर हमें बहुत डीपली जाकर चेक करना पड़ता है, वो दिक्कत आती है। तो प्लीज माय फ्रेंड आई एम अपोलोजाइज अगर हमसे कॉल नहीं हो पाई, लेकिन प्लीज आई रिक्वेस्ट यू आप स्क्रीनशॉट सेंड कीजिए व्हाट्सएप में, हो सकता है आफ्टर दिस शो मैं आपको अभी कॉल करता हूँ। अनिकेत पाठक जी ने सर हमें 20 का सुपर चैट किया है। अनिकेत पाठक सर थैंक यू वेरी मच फॉर सपोर्टिंग अस। साहिल तेजपाल, हेलो सर, मेरे पास अमेरिकन बुली फीमेल है, उसकी एज 6 मंथ है, वो सिर्फ 2 टाइम फीड होता है। अर्पित टंडल, हाय सर। हेलो वीरेंद्र सिंह, हाय सर। हेलो शिवाय गायकवाड़, वाओ थैंक यू। वीर साहू, हाय सर। हेलो हेलो साहिल तेजपाल, सर बोला शोला में रिप्लाई नहीं आता है। अगर आप ऐप में बात कर रहे हो तो माय फ्रेंड वैसे टीम तो हमारी लगी हुई है वहां पर, कुछ टाइम बाद वहां पे भी रिप्लाई दे दिया जाता है, थोड़ा लेट हो जाते हैं क्योंकि ज्यादा बहुत चार्ज आने का है। चिराग गोठी, हाय सर। हेलो, मुझे लासा ऐप से चाहिए, ये अपना सब मोबाइल नंबर भेज रहे हैं। माय फ्रेंड प्लीज एक रिक्वेस्ट करती है 8289088895 हमारा IVR नंबर है, ये तो हमारी ऐप को डाउनलोड कीजिए, ऐप में आप जरूर प्लीज मैसेज ड्रॉप कर दीजिए कि लासा एप्सो, आई नीड लासा एप्सो, आपको हो सकता है अभी फोटो मिल जाए, क्योंकि हमारे जो ऐप में सर काम करते हैं वो ज्यादातर रात को रिप्लाई करते हैं। कपिल जी, सर मेरी शिजू फीमेल ने 40 डेज में पपीज बढ़िया, ऐसे क्यों हुआ सर बताइए। ज्यादा गर्मी के कारण कई बार दे रही है पपी, दे रही है, कभी कुछ इंजेक्शन उल्टा सीधा, कभी ज्यादा गर्मी के कारण, कभी खान पान के कारण, और कभी कभी अंदरूनी प्रॉब्लम भी ऐसी होती है, इंटरनल प्रॉब्लम के कारण, बहुत सारे चार पांच कारण होते हैं अलग अलग, ये तो आपके नीरस जो डॉक्टर है वो आपको बेटर गाइड कर पाएगा। और नेक्स्ट टाइम जब डॉग हीट पर आए उसका टेस्ट जरूर करवाइए प्लीज। खेतर मेहरा जी ने सर हमें 20 का सुपर चैट किया है। खेतर मेहरा सर थैंक यू वेरी मच फॉर सपोर्टिंग अस। फ्रेंड मैं एक बात बताना भूल गया, जो भी हमें सुपर चैट के द्वारा मनी आती है वो हम स्ट्रीट डॉग की फीडिंग और मेडिसिन में यूज करते हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर ट्रस्ट एंड सपोर्ट। दक्ष सागर, सर मेरी फ्रेंच मसली फीमेल एज 3.5 मंथ सिर्फ दही खा रही है, ड्रूल्स फोकस दे रहा हूँ, स्मेल लेके छोड़ देती है, चिकन फीट भी दे रहा हूँ सर, कुछ नहीं खाती। आपके वैसे लीवर टॉनिक देना बहुत जरूरी है, फीड चेंज भी कर सकते हो आप। बाकी मेरा वीडियो है व्हाट शुड आई डू इफ माय डॉग इज नॉट ईटिंग, काफी डिटेल में वीडियो है वो कि डॉग खाना नहीं खाता क्या करना चाहिए। हमें हर जुगाड़ तुगाड़ लगाना है क्योंकि डॉग भूखा रहेगा, खाली लिक्विड डाइट लेगा तो भी उसकी बॉडी में जो कमियां बननी शुरू हो जाएंगी बिना फीड खाए, वो अगले 2-3 महीनों के बाद जाकर हमें फिर प्रॉब्लम कोई ना कोई फेस करनी पड़ सकती है। ये बोल रहे हैं कि सर चिकन फीड या उसको गोट लीवर दे सकते हैं डॉग को? हाँ बिल्कुल, अगर डॉग थोड़ा सा खाता है तो आप टॉपिंग, खाने के ऊपर टॉपिंग आप किसी भी चीज की कर सकते हो। टिंकू बांसल, सर मेरी लेब्रा के 3 बार बच्चे मर गए, अभी फिर से प्रेग्नेंट है, अब मैं क्या दूं सर उसे? उसका क्या कारण है आपने पूरी बात नहीं बताई सर। अगर तो दूध पीने के साथ ही बच्चे अकड़ कर मरते हैं तो उसके दूध में प्रॉब्लम है, अगर वो अंदर से बच्चे मरे हुए निकलते हैं तो प्रॉब्लम कुछ और है। तो माय फ्रेंड आई एम डीपली सॉरी, आप अगर प्रॉपर मुझे हेल्प करोगे तभी मैं आपको जवाब दे पाऊंगा, नहीं तो ये तुक्कों में मैं बहुत कम विश्वास रखता हूँ यार। केतन मेहरा जी ने सर हमें फिर से 20 का सुपर चैट किया है। केतन मेहरा सर थैंक यू, थैंक यू। शुभम बाबू, मेरा डॉग बाइट करता है मेरे हैंड को सर, क्या करूं? ये नॉर्मल है, बट आप थोड़े थोड़े समय के बाद जैसे डॉग बड़ा होता है ये आदतें छोड़ देगा। च्यूइंग करने के लिए उसको च्यूइंग प्लास्टिक बोन कोई भी आप दे सकते हो, लेकिन जब भी वो आपको आए आपके वो करता तो प्यार ही है बेचारा आपसे, जताने का तरीका अलग है, लेकिन मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि आपको अगर डॉग बाइट करना है तो उसको रोकिए, डांटिए, चाहे 1 बार चाहे 10 बार चाहे 20 बार वो हट जाएगा फिर। माधव गर्ग, सर मेरा पोमेरियन 14 मंथ का है और 7.5 किलो वेट है सर, ठीक है? बहुत बढ़िया जी, गुड। सुमित दुबे, सर माई 2 मंथ डॉग हैज बाइट मी। कोई नथिंग प्रॉब्लम सर, 90 दिन से पहले डॉग बाइट करे तो कोई डरने की बात नहीं है।
एक वीडियो है सर, प्लीज आई रिक्वेस्ट यू अगेन एंड अगेन एंड अगेन, एप्लीकेशन जरूर हमारी डाउनलोड कीजिए, वहां पर एक वीडियो है, व्हाट शुड आई डू इफ माय डॉग इज बाइट मी, ओम गोस्वामी, बहुत डिटेल में इंफॉर्मेशन है सर। ओम गोस्वामी, हाय सर। हेलो अनूप ब्रुई, सर मीटिंग के बाद भी ब्लीडिंग हो रही है सर, क्या करूं? हल्का सा ब्लड तो सर आता है, ये ज्यादा ब्लड आ रहा है तो आप डॉक्टर को चेक करवा सकते हो। माइनर सा ब्लड तो जैसे हम दो बार मीटिंग करवाते हैं तो 4-5 दिन हल्का सा ब्लड आए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। देवेंद्र भैया, सर प्लीज शो क्वालिटी लैब्राडोर पप्पी प्राइस बताइए सर। सर लैब्राडोर जो शो क्वालिटी पप्पी है 25 से स्टार्ट हो जाता है जी, पेपर केसीआई तो एंड ऑफ 50 तक भी चला जाएगा, इससे आगे भी। आशीष दुआ, गोल्डन रिटीवर प्राइस सर? गोल्डन रिटीवर सर अभी मैंने बताया कि मेल लेना है सर 20,000 से 25,000 तक और फीमेल 15,000 से 17,000 तक। हितेश सैनी, हाय सर, किस सीजन में पप्पी लेना बेटर है, समर या फिर विंटर में? दोनों सीजन बढ़िया है सर। देखो पप्पी आपने आज लेना है, मैं बोलूं कि विंटर को लो आप तब बेटर रहेगा, ऐसा कुछ भी नहीं होता सर, ऑनर पे डिपेंड करता है। और जो आपको पप्पी दे रहा है वो बीमार पप्पी तो नहीं दे रहा, हेल्दी पप्पी दे रहा है, तो दोनों तरफ से गुड रहेगा। माधव गर्ग, सर प्लीज से नादव योजो, माधव गर्ग सर बोल रहे हैं, सर प्लीज से नादव योजो, नादव योजो आई डोंट नो व्हाट्स द मीनिंग। प्रदीप राव, थैंक यू सर। रिजेश पाटिल जी पूछ रहे हैं सर, इंडियन स्पीड से फीमेल प्राइस सर? इंडियन स्पीड सर यही 5,000 तक आपको मिल जाएगी व्हाइट कलर में। रजेश पाटिल, इंडियन स्पीड जो हो गया सर। केशव श्रीवास्तव, जी जयपुर में रह सकते हैं, ये हो गया। तरुण बलसरा, हाय सर। सना मालिक, हाय सर, मेरा जर्मन शेफर्ड 2.5 मंथ का है, उसका वेट बहुत कम है, हो रहा है, कमजोर हो रहा है सर, क्या करूँ? कमजोर सर, एक तो उसकी डीवॉर्मिंग कीजिए सर, ये खाना नहीं खा रहा है तो लीवर टॉनिक दे सकते हो, ये हमारा इंटास का लीवोटास आता है हर्बल, है ना सर, तो वो आप दे सकते हो, यूज करके देखिए तो उसमें कोई बेटर आपको मतलब निकलेगा सोल्यूशन। नवनीत कौर, सर कैन साइबरन हस्की सर्वाइव इन करंट दिल्ली वेदर कंडीशन? बिल्कुल सर, अब तो मैं बता रहा हूँ राजस्थान, जयपुर, हरियाणा, दिल्ली, पंजाब सेम वेदर है, कोई ऐसी बात नहीं है, क्योंकि दुबई बन रखी है पूरी बन गई है एक्चुअली। ऐसा है कि कल ही यहाँ थोड़ी बारिश हुई तो टेम्परेचर थोड़ा लो है, कल नहीं फिर पूरी गर्मी होगी, 45 से प्लस चला गया, 45-47 तो ऐसा चल रहा है। मेरे पास बेला है, ऐसा नहीं है, देखो रॉटवाइलर, जर्मन शेफर्ड, ये भी पहले जो आप आज से 20 साल पहले इंडिया में न्यू आए थे, ये भी नहीं करते थे, ये भी लोग कहते थे कि यार बर्फ वाला डॉग है, कहाँ रहेगा जी वो, ऐसा विस्पर हो गया था, लेकिन बाद में सब लोगों को मालूम पड़ा कि रहते हैं। ऐसा ही अकीता हस्की के बारे में अभी हस्की चल रहा हूँ, ये सारे हमारे फार्म हाउस में है, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल रहते हैं सभी है। चौधरी विनय धामा, रॉटवाइलर डॉग प्राइस इन दिल्ली? सर रॉटवाइलर अच्छी क्वालिटी का पप्पी लेना चाहते हो मेल तो 20,000 का आपको दिल्ली में डिलीवर कर देंगे सर। आलोक यादव, इंडियन स्पीड्स प्राइस सर? वो सर मैंने आपको बता ही दिया है, स्मॉल स्पीड्स ये आते हैं 6,000-7,000 में, तो फीमेल आपको 5,000 की मैंने अभी बताई। अगम सिद्धू, हु इज बेस्ट रॉटवाइलर एंड अमेरिकन बुली बोथ? सर दोनों गार्ड इनके लिए अच्छे हैं, बट जो रॉटवाइलर है पुराना डॉग है, बट उसकी गार्डिंग अच्छी है, अभी जो ट्रेंडिंग में है वो अमेरिकन बुली है, यूथ सारा अमेरिकन बुली ले रहा है। लेकिन अमेरिकन बुली में जो सबसे नेगेटिव बात है, प्रॉब्लम है, वो ये होती है कि उसकी बॉडी में बाल बिल्कुल ना मात्र होते हैं, इन बेचारों को ठंडी भी बहुत ज्यादा लगती है और गर्मी भी बहुत ज्यादा लगती है, मैनेज कर लेते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है, बहुत ही लवेबल ब्रीड है, जैसे पिटबुल को या पाकिस्तानी बुली को लोगों ने बदनाम कर दिया है, बट ये इसका भी बहुत ज्यादा क्रेज रहेगा, बुली ऐसा नहीं है आने वाले टाइम में भी। एमके कैनल, हेलो सर, मैंने अपने सिंगल कोटर जीएसडी को जीएसडी को मुलाऊं डबल कोटर इंपोर्ट लाइन डॉग से, बट ऐसे होता है सर, ये सभी पप्पी लॉन्ग कोट नहीं निकल जाएंगे या सभी पप्पी शॉर्ट कोट नहीं निकलेंगे, उनमें से जो पिकअप ऑफ द लीटर कोई 1 पप्पी या 2 पप्पी आप बोल सकते हो
कि इन दोनों के मेल से कुछ एक्स्ट्रा पैदा हुआ है, एक्स्ट्रा क्वालिटी पैदा। लेकिन ऐसा कुछ बच्चे माँ पर जाएंगे, कुछ बाप से जाएंगे, कोई इनसे भी आगे निकल जाएंगे। आप ऐसे नहीं बोल सकते कि मैंने लॉन्ग कोट से मेट करवा लिया तो सभी बच्चे लॉन्ग कोट बन जाएंगे। हितेश पाटिल, जीएचडी के हेयर बढ़ाने की दवा बताओ सर। देखो सर, मोस्ट इम्पोर्टेंट होता है डॉग को कभी नमक मिर्च मसाला मीठा आदि मत देना। दूसरा होता है ओमेगा 3 ओमेगा 6 शैम्पू यूज कीजिए, कंडीशनर वाला। डॉग को कंघी जरूर कीजिए। देखो इनके बाल, जैसे इनके बाल हैं, अगर मैं इनको ऐसे पकड़ कर रखूंगा तो ये अभी खराब हो गए, लेकिन अगर ये अच्छी तरह कंघी की हुई है तो ये अच्छे बफी दिखेंगे। ऐसे जर्मन शेफर्ड में होता है, अच्छे स्ट्रेट बाल होते हैं, कंघी साफ सुथरी करके रखो, क्लीन रखो। अब आप उसके कोट को लंबा नहीं कर सकते, वेल मैनेज कर सकते जिससे वो लंबे दिखते हैं, टेंगल फ्री बाल हो तो। यानी रिकॉर्ड्स सर, मेरा जीएचडी 3 मंथ 15 डेज का है और उसका वेट सिर्फ 10 केजी है, ठीक है सर। कौन सी ब्रीड? जीएचडी 3 मंथ का सर। गुड सर, और क्या चाहिए इतनी गर्मी में? बहुत शर्मा सर, अमेरिकन पिटबुल टेरियर पपी का प्राइस क्या है? अमेरिकन पिटबुल टेरियर जो आपने इतना बड़ा नाम बोला है, ये 10,000 से स्टार्ट हो जाता है जी, बट अच्छा फिर आप मांगोगे वही 15-20 से स्टार्ट होगा। निकेत रॉड, हेलो सर जी, मेरी मेरी 6 मंथ पग फीमेल का हेड कैसे बोलता है, हो गया सर। विशाल वेदी, हेलो सर, मेरी हस्की एडल्ट फीमेल हेल्दी नहीं है, उसका वेट 12 से 15 केजी है, उसको कौन सी फीड दूं सर जो उसका वेट एज नहीं बताई है, वो वेट बता दिया खाली। एडल्ट है सर, एडल्ट का इतना वेट नहीं होना चाहिए ना सर, क्योंकि ये आप हस्की 15 किलो वेट कह रहे हैं। 12 से 15 हस्की अब थोड़ा अंडर में चलेगा, अब अडल्ट कह रहे हो, अडल्ट हस्की को 18 महीनों के बाद अडल्ट माना जाता है हस्की को, तो अगर वो 1 साल के बाद भी कुछ मेरे फ्रेंड कह देते हैं, लेकिन तब भी उसका बॉडी वेट तो लगभग 20 से 25 तक चला जाएगा। इतने ये लो बोन नहीं होते हैं हस्की, आप कितने भी कमजोर पपी लेके आओ, या तो आप एज से कहीं गलती लग रही है आपको। बाकी मैं फ्रेंड अच्छी फैट और प्रोटीन वाली फीड दीजिए। एक हमारा वीडियो है हाउ टू ग्रो योर डॉग हेड एंड बॉडी एंड बेस्ट डॉग फीड के नाम से भी एक वीडियो है, एप्लीकेशन में वो वीडियो जरूर देखिए मैं फ्रेंड, आपको डेमो के साथ सवाल का जवाब मिल जाएगा, लेकिन एज जरूर करेक्ट कर लीजिए एक बार। शाहर यार, सर मेरी लैब्रा को यूट्रिन प्रोलैप्स प्रॉब्लम है, आप गूगल पर सर्च करें, मैंने ऐप पर भी मैसेज किया है और फोटोज भी भेजी हैं सर। आपको कल सुबह ही आंसर मिल जाएगा अगर आपने अपने डॉग की जो मेडिकल रिपोर्ट सेंड की है तो। ऋषभ चावला सर, मेरे पपी सेल क्राडो रॉट 25 डेज के हैं, 11 पपी है, 5 मेल 6 फीमेल है, डायरेक्ट इंपोर्ट का बच्चे हैं विदाउट पेपर। नो जी, आपका डिपार्टमेंट फोन नंबर भी आ गया सर, आपने बोल दिया कि डायरेक्ट इंपोर्ट के बच्चे हैं विदाउट पेपर है, तो चलो कोई बात नहीं है सर, आपके एरिया में हम हेल्प करेंगे कुछ आपकी, बट अभी थोड़ा सा बड़े होने दीजिए पपी, क्योंकि कम से कम 30-35 के नहीं कोई लेगा। अनिकेत पाठक जी सर, हमें फिर से 20 का सुपर चैट किया है। अनिकेत पाठक सर, थैंक यू वेरी मच। हर्प नागरा, शिजु दी प्योरिटी की आजी। शिजु सर, ये हमें अभी 3 पपी आपको फड़े हैं इस शो में, तो वो पूरी प्योरिटी आप देख सकते हो, जो लासा का मुंह होता है, थोड़ा सा मजल लंबा होता है सर, और मार्किंग इनकी ये ऐसी होती है पीछे, लासा में भी आ जाती है जो शिजू से मेट करवाते हैं, बट उसकी जो ये चीज है वो नहीं आएगी, जो मजल थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, तो जब आप बड़ी होगी इसकी फीमेल या मेल, तो तब आपको पता लगेगा कि हाँ भी मुझे लासा मिल गया, शिजू मांगा था। बाकी बहुत सारे और भी है, आप हमारा वीडियो देख सकते हो, आपके पास हमारा ऐप होगा नो अबाउट शिजू, आपको डिटेल इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। मनीष पीस्ट, हेलो सर, मेरे पास 1 साल का जीएचडी है, बट वो उतना हैवी नहीं है, प्लीज सजेस्ट व्हाट टू डू। अच्छी कंपनी की डॉग फीड, बैड टाइम टू टाइम पेट के कीड़ों की दवाई, बाकी बॉडी गेनर सप्लीमेंट वो आप जरूर दीजिए। वीडियो है एक माय फ्रेंड, आपको देखना होगा हाउ टू ग्रो योर डॉग हेड एंड बॉडी के नाम से, वो वीडियो आपको बहुत हेल्प करेगा माय फ्रेंड। अनूप बरुई, मीटिंग के बाद क्या मेडिसिन देना चाहिए सर? मीटिंग के बाद तो सर कोई ऐसी मेडिसिन नहीं होती है, क्योंकि कुछ मेडिसिन ऐसी होती है कि ठंडी रखने वाली, टीके वगैरह, लेकिन एक सिंपल सा फंडा है जो हम फार्म में ट्राई करते हैं,
हम डॉग को कैसे ठंडी तजीज देते हैं? नॉर्मल खाना देते हैं सर एक मंथ के लिए, ठीक है जी। उसके बाद आपको फीमेल दिखनी स्टार्ट हो जाए तो 35 डेज पे हम एक वैक्सीनेशन करते हैं। उसके बाद मल्टी विटामिन जैसे कोई भी कंपनी का प्रोबी बूस्ट या इंटास या मैनकाइंड जो भी आप आपकी मार एरिए से मिल सके, तो अच्छी कंपनी की मदर एंड पपी फीड जो पैडागिरी की या स्टार्टर रॉयल कैन की या हमारी रेड रूल्स की फोकस जो आपके वहाँ अच्छे मिल जाए या जो आपका डॉग अच्छी तरह खाए इसे। तो ज्यादा दवाइयां पर डॉग को डिपेंड मत कीजिए, नेचुरल चीजें है ना वो ज्यादा बेटर है। हमारा वीडियो भी है इस सवाल का जवाब में, आफ्टर मीटिंग फीमेल डॉग डाइट। हरमन चार, हेलो सर, आई एम बिग फैन। हेलो, थैंक यू जी। चंदन राज, सर लेब्रा के थ्रोट में इन्फेक्शन हो गया है, शायद हमेशा घर घर की साउंड आती है उसके थ्रोट से, एज 85 डेज, वेट 9 केजी। नहीं नहीं नहीं, ऐसे अभी नहीं मैं कह सकता, सारी उम्र नहीं ऐसा रहेगा। एक मेरे पास कुछ है, शो यू समथिंग माय फ्रेंड। यस, ये एंटीबायोटिक है, ये टैबलेट और लिक्विड फॉर्म दोनों में होता है, ये आप ट्राई करके देखिए। 10 केजी पर एक टैबलेट है, आधी टैबलेट सुबह आधी टैबलेट शाम को दीजिए, 5-7 दिन दीजिए, होप आपका डॉग ठीक हो जाएगा। अगर ये सेम कंपनी नहीं मिल रही है ना, तो ये जो इसके अंदर जो सॉल्ट है या फॉर्मुलेशन है वो आप जरूर लाइए प्लीज। केतन मेहरा, व्हाट इज द बेस्ट ट्रीटमेंट फॉर फ्ली सर? और चंदन सर, आप लगता है हमारा भी ऐप नहीं डाउनलोड किया। 3 वीडियो तो मैंने अभी पिछले महीने आपको दिए हैं कि बेस्ट क्या है। पहले सिंपल है, शैम्पू या पाउडर, राइट। दूसरा होता है, वरना सर एक मिनट, जैसे एंटीटिक्स या अलग अलग कंपनियां बनाती हैं पाउडर, वो भी है शैतान फीमेल है। शैम्पू ये भी एक है, बाकी एक है रीढ़ के हड्डी पर डालने वाली दवाई, ये अलग अलग बॉडी वेट के हिसाब से हो जाती है। और एक होती है स्प्रे, जो कि पाउडर लगा दी इस तरह की होती है। तो माय फ्रेंड, मोस्ट इंपॉर्टेंट, मैंने ये तीनों वीडियोस दिए हैं आपको, एप्लीकेशन में जरूर जरूर देखिए ताकि आपको मालूम पड़े कि इन चीजों को बेटर वे बॉडी वेट के हिसाब से स्पॉट ऑन करना है। हर एक ब्रीड के बॉडी वेट पर डिपेंड है ये चीजें, तो ये बेटर रिजल्ट है। क्योंकि जैसे ये ब्रीड है, इन ब्रीडों को अगर मैं इसमें पैरामाथ्रिन है 1% 2% वाले भी आते हैं, लेकिन अगर मैं इसमें से टिक्स निकालूंगा तो इसकी बॉडी में जो इसके जो बाल है ना, बॉडी से टिक्स तो निकल जाएंगे, फ्लाइज निकल जाएंगे, और इसकी लेकिन बालों की जो शाइनिंग जो स्मूथनेस है मर जाएगी। तो ज्यादा बेटर है स्पॉट ऑन ट्राई कीजिए, स्प्रे ट्राई कीजिए। अगर एक जैसी ब्रीडें हैं, अगर रॉटवाइलर या अमेरिकन बुली है उसमें आप शैम्पू यूज करो, कोई दिक्कत वाली बात, लेकिन जो फर वाली ब्रीडें हैं ना, तो उनकी जो फर होती है वो ही उनका एक पहचान होती है, वो हमें खराब नहीं करनी, और पैरामाथ्रिन वो खराब कर देता है। सर आगे हैं अनिकेत पाठक, हेलो सर, मेरा रॉटवाइलर 3 मंथ का है, उसका वेट 9 केजी है, क्या मैं उसे पपी पावर और बीफर बोन बिल्डर एक साथ दे सकता हूँ? बिल्कुल दे सकते। देखो, बोन बिल्डर जो बीफर का है वो कैल्शियम है, कैल्शियम का उसमें बहुत है, लेकिन जो हमारा पपी पावर है इसमें प्रोटीन है, ये दोनों अलग अलग चीजें हैं। इसमें 28% प्रोटीन है। हमेशा बॉडी गेनर क्या एक इसमें झोल क्या होता है, आप किस चीज को देख रहे हो? क्योंकि आपको हैवीनेस कहां से मिलेगी? प्रोटीन से मिलेगी। कैल्शियम एक अलग चीज है, कैल्शियम बोन स्ट्रक्चर में काम करता है, हड्डियों पर काम करता है, लेकिन फैट जो डॉग को मोटा हैवी मसल बनाने में काम करता है वो प्रोटीन का काम है। तो इन दोनों चीजों को मिक्स मत कीजिए। कैल्शियम अपनी जगह है, मल्टी विटामिन अपनी जगह है, प्रोटीन का काम अलग है, वो अपनी जगह है, तभी तो ये मास गेनर है। जडेजा गुरदीप सिंह, हाय बोला सिंह सर जी, बोला के बाद हेलो, थैंक यू। सतीश पाटिल, बीएचडी के हेयर बढ़ाने के लिए क्या करो? सर इनको हो गया सर। विशाल दास, हाय सर, हेलो। ओम शिंदे, सर आई परचेज अ न्यू 1 मंथ लैब्राडोर रिट्रीवर पपी, सो व्हाट फीड आई कैन डू? सर मोस्ट तो ये है कि आपने यहां से लिया, वहां डॉग को क्या फीड देते हो पहले, वो लगभग वही फीड सेम
हमें फॉलो करनी है अगले 5-6 दिन, फिर हम चेंज करेंगे। वैसे उसकी अभी जो फीड बनती है स्टार्टर, स्टार्टर उसकी डाइट बनती है, वो आप पेडिग्री का ले लो, स्मार्ट हार्ट का ले लो, ड्रूस का ले लो, रॉयल कैनकल जूस का मर्जी ले लो, लेकिन वो जो जहां से आप लिया है वो सर उसको क्या डाइट दे रहे हैं वो जरूर इंपॉर्टेंट है, वो जरूर उनसे पूछिए। बाकी एक मेरा वीडियो है पप्पी फीडिंग डाइट चार्ट अप टू एज 90, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्लीज वॉच दैट वीडियो। रुचिका सिंगला, सर टेल मी व्हिच इज दिस डॉग। ये है शिरजू, शिरजू एक चाइनीज ब्रीड है और आजकल बहुत ज्यादा ट्रेंड में है, गर्ल्स इनको बहुत पसंद करती है और काफी चाइनीज लोग इसको एक गिफ्ट इसलिए अपने फ्रेंड सर्कल में ज्यादा करते हैं क्योंकि वो इनको एक दूत ऑफ बुद्धा या फ्रेंड बेस्ट फ्रेंड ऑफ दूत बुद्धा या एक पॉजिटिव वेव्स है इसमें, तो ये ब्लेसिंग्स की तरह एक दूसरे को गिफ्ट किया जाता है वहाँ चाइना में। अभी तो इंडिया में भी एक शादी को छोड़कर बाकी ऐसा कोई ओकेशन, फ्रेंडशिप डे, वैलेंटाइन डे, मदर्स डे, फादर्स डे, बर्थडे पास हो गए तब, तो ये अभी पेट हमारे जो हमारे न्यू फ्रेंड आ रहे हैं लगभग 8-10 साल हमारे साथ रहेंगे, तो इनका काफी ट्रेंड है एक दूसरे को गिफ्ट करना और करना भी चाहिए, पॉजिटिव गिफ्ट्स हैं। और अगर आप थोड़ा सा डीपली जाओ, थोड़ा जो बातें सुनने बुजुर्गों की बातें सुने तो ये दुख निवारण भी है, ये दुख आपका हरण कर लेते हैं, तो इनको जरूर प्यार कीजिए। केतन मेहरा, व्हाट इज द बेस्ट ट्रीटमेंट हो गया सर। तलवीर तरुण, डलमेशियन डॉग को कौन सी फीड देनी चाहिए सर। सर जो पपी है तो आप स्टार्टर या पपी फीड दे सकते हो। कभी भी ऐसा नहीं होता कि रॉटवाइलर को अलग दी जाएगी, डलमेशियन को अलग दी जाएगी और इस बेचारी नन्नी सी ब्रीड को अलग दी जाएगी, ऐसा नहीं होता सर। एज मैटर करती है, जब भी डिवॉर्मिंग की बात आ जाए तो बॉडी वेट मैटर करता है, एज नहीं। जब फीड की बात आ जाए तो एज मैटर करती है, क्योंकि अगर तो 3 मंथ से कम है तो स्टार्टर, अगर 3 मंथ से ज्यादा है अप टू 1 ईयर या 18 महीने तक पपी वाली फीड दीजिए किसी भी कंपनी की। तो देव वर्मा, सर डॉग की हाइट बढ़ाने के लिए कोई सलूशन बताइए। अच्छी कंपनी का कैल्शियम, बॉडी गेनर आप जैसे सिंपली भाषा में कह लो, लेकिन कैल्शियम मल्टीविटामिन मोस्ट इम्पोर्टेंट, एंड सबसे बड़ा मोस्ट इम्पोर्टेंट क्या है, डॉग के मदर फादर, क्योंकि हर एक ब्रीड में जैसे कि रॉटवाइलर आप ले लो, जर्मन शेफर्ड ले लो, इसमें बहुत अलग तरह की वैरायटी होती है, छोटे साइज में भी और बड़ी लाइन में भी, बड़े साइज में भी। तो माता पिता या आप यहाँ से ब्रीडर से ले रहे हो, जो भी आपको पसंदीदा है हाइट वाले या छोटे रहने वाले मस्कुलर, वो जरूर चेक कीजिए। आगे सर देवेंद्र सिंह, सर हैवी बोर्न चाउ चाउ वाइट कलर कितने का मिल जाएगा। 50,000 का विद पेपर। जी जी, 50,000 अमेरिकन बुली फीमेल प्राइस सर। अमेरिकन बुली फीमेल आपको सर हम 17,000 में दे देंगे जी। आवाज जोशी, सर मैं अपने रॉड को 7 मंथ के बाद कोई सा भी डॉग फीड दे सकता हूँ, लाइक फॉर एक्स प्योर पेट का मड्रूस प्रीमियम। पप्पी वाली फीड दे सकते हो, चाहे वो किसी भी कंपनी की दे दो, दे दो जी, दे दो। सर आगे हैं काली चरण, गुड गार्ड डॉग अंडर 12,000। ये काफी मुश्किल है, ये सवाल का जवाब बहुत मुश्किल है भाई। डैश हाउंड सर इतने पे यहाँ बैठ गया, इसे मैं काट दे रहा। डैश हाउंड अच्छा वॉच डॉग है, अलार्म डॉग है। आप कह लो कि अभी भाई क्या बताऊं, 12 से नीचे जर्मन शेफर्ड हो सकता है, लेकिन ये जर्मन शेफर्ड मिल सकती हैं आप 12,000 में, तीनों ले सकते हो, लैब्राडोर, जर्मन शेफर्ड, गार्ड बिलर, हाँ लैब्राडोर, जर्मन डॉग, जर्मन एंड रॉट मिल सकती है। अगर मेल लेना है तो आपको फिर 10 या 12,000 में वो वाला मेल मिलेगा जो हर एक को बताना पड़ेगा कि भाई ये जर्मन शेफर्ड है, फिर आप थोड़ा आगे लेकर जाओगे उसको 3,000-4,000 एक्स्ट्रा वर्त लोगे तो फिर आपको लोग पूछेंगे कहां से लिया है। ये प्लस पॉइंट है। ट्रेंडी किड्स सर, 6 मंथ लैब को कटिंग नीडेड है क्या। लैब की तो कटिंग की जरूरत ही नहीं पड़ती है, नेल की बात कर रहे हैं या बालों की। सर ये नहीं है, नेल की बोलोगे सर, नेल तो सर कट हो जाते हैं, कानों की सफाई भी हो जाती है, लेकिन बट लैब्राडोर इतनी गर्मी नहीं मानता है कि आपको बाल ही रिमूव करवाने पड़े। ओम शिंदे सर, आई हैव आल्सो 4 मंथ डॉबरमैन, ही इज बाइटिंग मी माय 1 मंथ ओल्ड लैब्राडोर पप्पी। सर एक्चुअली जब हम ना पुराना डॉग कोई भी ब्रीड का हो, चाहे पग भी लेकर आपके पुराना डॉग हो, उसके बाद नई ब्रीड लेकर आओगे तो जेलोसी थोड़ा सा करता है। मैं बार बार अपने लाइव शोज वीडियो में यही कहता रहता हूँ
कि जब भी आप नया डॉगी लाओ इनमें जेलोसी बहुत ज्यादा होती है, तो वो क्या होता है कि प्लीज आप जब भी इनको फर्स्ट टू टाइम हफ्ता दस दिन पहले जब भी ये दोनों इकट्ठे हो तो थोड़ा आप वॉच आउट कीजिए, रहिए। उसमें डॉबरमैन पिंचर की प्रॉब्लम नहीं है, वो हर एक ब्रीड में होता है। द किलर आर स्ट्रीट डॉग्स आर एज पेट्स डेंजरस? नो, बिल्कुल नहीं। हमारे खुद घर में यार मेरा स्मार्टी है, पुराना डॉग कुछ नहीं वो कहता बेचारा। हाँ बट लोगों के लिए बहुत अच्छा है, बहुत डेंजर है, लेकिन आपके लिए बेचारा कुछ नहीं है। प्रीतम चौहान सर, माय 6 मंथ ओल्ड फीमेल जीएचडी सफरिंग फ्रॉम स्किन इन्फेक्शन, प्लीज सजेस्ट मी व्हाट शुड आई हैव टू डू? डिपेंड है ये स्किन इन्फेक्शन है या स्किन एलर्जिक है या क्या है। आपको मैडम प्लीज मेरा ऐप डाउनलोड करना होगा, वहां पर एक वीडियो है डॉग स्किन इन्फेक्शन। अब वो वीडियो में मैंने दिखाया भी है कि अगर इस तरह की स्किन है डॉग की तो ये करना चाहिए। एक है डॉग स्किन इन्फेक्शन, डॉग स्किन प्रॉब्लम, एक है डॉग स्किन रेड स्पॉट प्रॉब्लम। ये तीन चार तरह की प्रॉब्लम है, होती एक जैसी है लेकिन इनका इलाज अलग अलग है। तो प्लीज आई रिक्वेस्ट यू वहां पर वीडियो देखिए, एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड कीजिए। तन्मय सिंह सर, आई हैव 1.5 ईयर अमेरिकन बुली मेल विद 25.7 केजी वेट, इज इट राइट सर? गो गुड 27। हां बुली, हाँ ठीक है बुली, इतना अमेरिकन बुली 25-30-35 ये अच्छा है इनका, देन उससे आगे चले जाते हैं लेकिन वो ठीक नहीं रहता। हर्प नागराज, सुजी की प्रायोरिटी जैसे हो गए आप वीडियो में देख सकते हैं। विशाल वेदी, हेलो सर, मेरी हस्की अडल्ट फीमेल एज 15 मंथ और वो बहुत वीक है। साना मलिक, हाय सर, अच्छी कंपनी की डॉग फीड, डिवॉर्मिंग पहले कर अच्छी कंपनी की डॉग फीड स्टार्ट की जिसमें अधिक मात्रा फैट प्रोटीन हो, लेकिन साथ ही में डॉग भी देखें कि खा रहा है, क्योंकि इस मौसम में गर्मियों में डॉग को हैवी करना बहुत टेढ़ी खीर है मेरे भाई, तो प्लीज वॉच आउट। सना मलिक, हाय सर, जर्मन शेफर्ड 2.5 मंथ का है, उसका राइट वेट बहुत कम है सर, क्या करें सर उसका? स्टार्टर फीड दीजिए, पहले तो पेट के कीड़ों की दवाई, फिर दिन में 3-4 टाइम लस्सी या मट्ठा या छाछ, क्या भी आप बोलो, उसमें आप नेचुरल जो हो, इसमें ये ना हो कि नमक हो या मीठा मिक्स हो, बिल्कुल नहीं, वो उसके साथ भिगो कर आप फीड देना शुरू कीजिए स्टार्टर, आपको रिजल्ट मिल जाएगा। या फिर हमारा पप्पी पावर जो प्रोडक्ट है, प्लीज स्टार्ट माय फ्रेंड। अब आज यशी सर, 7 मंथ रॉटवेलर को कितने बॉयल एग देना चाहिए एंड किस टाइम देना चाहिए? जो फीड हो जाए बॉयल एग या नॉन वेज, जो ऐसी चीजें होती है ना, ये हर एक डॉग की डाइजेस्टेबिलिटी पर डिपेंड होती है, ये मैं नहीं आपको बता सकता, ये आपका डॉग आपको बताएगा। स्टार्टिंग का करना है बॉयल एग कीजिए, बीच में से जो येलो कलर का पार्ट होता है योक को निकाल लीजिए, एक एक सुबह एक एक शाम को दीजिए, 2-4 दिन ऐसे कंटिन्यू दो, फिर आपको मालूम पड़ जाएगा कि क्या मैं एक दोपहर को दे सकता हूँ, मेरा डॉग ले रहा है बड़े आराम से, डाइजेस्ट कर रहा है। ये कुछ हमें चीजें स्टार्ट करनी पड़ती हैं, देन हमें मालूम पड़ता है कि क्या ये सक्सेसफुल है। अक्षय परब सर, केसीआई पेपर वाला डॉग 100% प्योर होता है या इसमें भी कोई फ्रॉड हो सकता है? नहीं, फ्रॉड तो सर नॉन केसीआई में भी नहीं होता है, बट देने वाला बंदा आपसे फ्रॉड मत करे, वो सही रहेगा। एक्चुअली पेपर केसीआई जो लगते हैं, जज जहाँ कोई भी लीटर अप्लाई करता है उसको ऐसे ही नहीं पेपर मिल जाते हैं, क्योंकि एक अच्छी ब्रीड देने के साथ साथ मतलब डीलर की भी या ब्रीडर की भी वेल बनेगी आपके आगे। कोई भी आपको डॉग जो देगा सही गलत, इट डज नॉट मैटर कि वो पेपर के साथ है या विदाउट पेपर, वो मैटर है ब्रीडर कौन है, क्या है, वो कितनी प्योरिटी जेनुइनिटी के साथ काम करते हैं, क्योंकि उनका भी आफ्टर नाम है। केसीआई एक एक्स्ट्रा गार्ड है जो कि वो करता है, लेकिन बहुत सारे लोग इसको भी गलत तरीके से घुमाते हैं, लेकिन बी वे आर वेरी केयरफुल, जो कर रहा है वो पर्सन कौन है उसको जरूर आप फोकस कीजिए माय फ्रेंड। लखवीर सिंह, हेलो सर, कोई पिटबुल है आपके पास? पिटबुल टारियर, अगर आप पिटबुल में, वैसे हम बहुत कम काम करते हैं, ये कुछ 5-6-7-8 हजार के आसपास से शुरू हो जाते हैं। आजकल थोड़ा सा ट्रेंड इनका जहां मोस्टली मैं रहता हूं जलंधर सिटी में, यहां कम है, बॉर्डर एरिया में ज्यादा है, क्योंकि यहां पर अभी अमेरिकन बुल्ली जो एक अच्छे गार्ड डॉग है, अच्छे फैमिली डॉग है, उनका काफी चलन है। सदम अवन, हेलो सर, आई एम फ्रॉम पाकिस्तान सर, मेरा सवाल यह है कि
मेरी जर्मन मोटी नहीं हो रही सर, क्या करूं? जर्मन शेफर्ड जनाब डॉग मोटा नहीं होता, वो ऑलवेज हेल्थी होता है, क्योंकि उनकी जो पहचान होती है उनके जो बाल होते हैं लंबे घने। बट फिर भी अगर आप थोड़ा उनको हेल्थी करना चाहो, अगर जनाब आपने एज या कुछ बॉडी वेट बताया होता तो मैं आपको अभी बता देता कि वो कितना हेल्थी है या नहीं है। बाकी मोस्ट इम्पोर्टेंट, आपके मुल्क में कौन सी कंट्री की कौन सी कंपनी की अच्छी फीड मिलती है जिसमें हैवी प्रोटीन ज़्यादा फैट हो, अगर आपका डॉग खा रहा है वो कंटिन्यूस दीजिए। मल्टीविटामिन कैल्शियम भी जरूर दीजिए और पेट को के कीड़ों की दवाई भी जरूर दीजिए। गोल्डन रिटरीवर कितने का मिल जाएगा सर? गोल्डन रिटरीवर ही कुछ 20 के आसपास से स्टार्ट होता है सर। आगे हैं सर, अनबॉक्सिंग पॉइंट, हाउ टू पोटी ट्रेन पपी सर? सर मेरे 2-3 वीडियो ऑलरेडी हैं। 90% क्या होता है कि डॉग पोटी करने खाना खाने के बाद अगले 10-15 मिनट या कुछ 20 आधे घंटे में डॉग पोटी करता है। तो आप अगर इतना छोटा पप्पी है तो खिलाए, इसको उठाकर वो जगह ले जाइए जहाँ वो पोटी करवाना चाहते हो, घर में ऐसी जगह हो जिसको जिससे जल्दी से वॉश आउट हो जाए। तो फिर आपको ऐसा 2 बार 10 बार 12 बार करना होगा, पहले उठाकर लेकर जाना है, फिर इसको वॉक करवा कर लेकर जाना है, देन वे खुद ब खुद वहाँ जाना सीख जाएगा। छोटे पप्पी होते हैं थोड़ा समय ज़्यादा लगता है, कुछ ब्रीडें बहुत जल्दी सीख जाती हैं, कुछ पर थोड़ी मेहनत ज़्यादा लगती है। भावना द्विवेदी, हेलो सर, कुलजीत मान, पिटबुल फीमेल को डिलीवरी के 5 दिन हो गए हैं फिर भी ब्लड आ रहा है सर, क्या ये होता है? सर नॉर्मल होता है, 2 चीज थोड़ा बहुत आता रहता है, लेकिन अगर बहुत ज्यादा या बहुत अधिक मात्रा में आ रहा है तो माय फ्रेंड प्लीज आप एक बार डॉक्टर को दिखा लीजिए। चंदन साहू, हेलो सर, मेरा GHD 60 डे की है, उसका टिक पाउडर उसे करना के बाद टिक आ जाते हैं सर, उसका 3 kg वेट है सर, ठीक है तो और क्या ट्रीटमेंट हो करूं सर उसको, कि बात करा सकता हूं सर उसे? ऐसा है कि सर अभी मैंने बहुत ही डिटेल में आपको एक डेमो दिया था कि 3 चीज़ें हैं किससे आप क्या कर सकते हो। कुछ ही दिन पहले आप अगर प्लीज हमारा एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कीजिए या ये लाइव शो दोबारा जरूर देखिए। टिक्स के क्या होता है कि अगर आप शैम्पू या पाउडर यूज कर रहे हो तो बॉडी से कुछ समय के लिए टिक्स चले जाते लेकिन बाद में दोबारा आ जाते, लेकिन उसका मैंने एक सरल और बहुत ही अच्छा तरीका आपको बताया। गिर मत जाना मैडम, तो उसका बहुत ही सरल तरीका बताया था कि आप स्पॉट ऑन जो रीढ़ की हड्डी पर डालने वाली दवाई होती है जो बॉडी वेट के हिसाब से होती है वो आप जरूर दीजिए, देन उसके अलावा स्प्रे भी आता है एक अच्छा पार्ट, वो भी आप जरूर कीजिए। सर रिलैक्स जी ने हमें 1000 का सुपर चैट किया है, क्वेश्चन कोई क्वेश्चन नहीं है। रिलैक्स सर थैंक यू वेरी मच माई फ्रेंड, आप हमें कंटिन्यू सपोर्ट करते हैं, हमारी जो मुहिम चल रही है फीडिंग और मेडिसिन और स्ट्रीट डॉग, गर्मियों में तो बहुत बुरा हाल होता है पपीज का, छोटे बड़े डॉग का, क्योंकि बेचारे भूख कुछ मिलती नहीं है गर्मियों में, सर्दियों में कुछ ना कुछ मिलता रहता है, गर्मियों में मिलता नहीं तो जो भी मिलता है खा लेते हैं तो बाद में स्किन में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं। तो जहाँ कभी भी चोट लग जाए तो गर्मियों में मक्खियाँ होती हैं तो उनका घाव बहुत जल्दी बढ़ जाता है। तो थैंक यू वेरी मच माई फ्रेंड रिलैक्सा, थैंक यू वेरी मच। AK47 राहुल, आपके ऐप में से सर डॉग परचेज कैसे करें? एक हमारी अगर आपने हमारी ऐप डाउनलोड कर रखी है तो इसमें एक ऑप्शन है मैसेज मी के नाम से, वहाँ पर आप अपना वॉइस मैसेज ड्रॉप कर सकते हो, हमारी टीम आपको बहुत जल्दी रिप्लाई कर देगी। दूसरी ऑप्शन है यहाँ पर नंबर डिस्प्ले हो रहा है माई फ्रेंड, वो नंबर आप पर कॉल कर सकते हो, व्हाट्सएप भी चलता है उस नंबर पर, तो उसमें भी आपको रिप्लाई वापस आ जाएगी। सर अमन सिंह, सर कैल्शियम विटामिन लीवर टॉनिक तीनों को एक साथ दे सकते हैं क्या? देखो लीवर टॉनिक जो होती है भूख की दवाई होती है, वो आप डॉग को खाना देने से पहले 10-15 मिनट दी जाती है और बाकी जो दवाई है जाने दो मैडम गुस्सा मत करो, एंड जो मल्टीविटामिन कैल्शियम है वो आप खाने के साथ उसको दे सकते हो, लेकिन लीवर टॉनिक कभी नहीं। राघव गुप्ता, वी बाय डॉग इन विच एज सर? की सर डॉग कितने एज तक? यार आफ्टर कम से कम अराउंड 40 डेज। सर आगे हैं ऑल इंडिया ऐप के पास, आपके पास GHD क्या प्राइस है सर प्लीज बताइए? GST डिपेंड क्वालिटी, नॉर्मली ये स्टार्ट हो जाएगा कुछ 10-12 हजार से, पेट क्वालिटी।
जो कि लोगों को बार बार बताना पड़ेगा कि ये जर्मन शेफर्ड है, लेकिन ये लोग आपसे पूछे कि भाई ये जर्मन शेफर्ड कहाँ से लिया, वो स्टार्ट होगा कुछ 18-20 से। कृष्ण शेखावत सर, 3 मंथ हेड हेड के पैक पे वाइट हेयर आ रहे हैं, क्या कोई प्रॉब्लम है सर? क्या 3 मंथ के हेड के ब्रीड बैक से? हेड के बैक ब्रीड नहीं सर, सॉरी मैं सर बिना ब्रीड नहीं आपको बता पाऊंगा कुछ। आगे सर प्रीतम चौहान, डियर सर प्लीज रिप्लाई मी, क्या पूछा ना? तुम ऐसे ही करो शरारती, मैं बैठता हूँ अभी, तुम हटती नहीं हो ना। हाँ जी नेक्स्ट। आगे सर कृष्ण प्रमार, मेरा पप्पी पानी में जाके सो जाता है सर, उसकी कोई हैबिट कैसे छोड़ो सर? आप उसको पहले तो पानी वहाँ गिनने मत दीजिए, अगर कोई ऐसी सुविधा नहीं है कि पानी आप नहीं रोक सकते तो फिर उसको वहां जाने मत दीजिए, बांधिए कुछ भी, क्योंकि डॉग की बालों को सूखने के लिए 2-4-5 मिनट लगते हैं या घंटे लगते हैं, लेकिन स्किन को जो इसके अंदर स्किन है पिंक कलर की, इसको सूखने के लिए 48 आवर्स चाहिए। तो आप डॉग को अगर एक बार उसके ऊपर पानी डाल दिया है, चाहे आपने नहलाया या नहीं नहलाया, शैम्पू के साथ बाथ दिया या वैसे ही पानी के साथ बाथ दे दिया, उसके अगले 48 आवर्स 48 घंटे तक आप दोबारा डॉग को गीला नहीं कर सकते। अगर करोगे तो फिर वो सिर्फ बदबू आनी, स्किन की प्रॉब्लम चालू हो जाएगी, उसकी पहली निशानी यही होती है बदबू। और सर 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 सादर नमस्कार, आप बहुत अच्छा और नेकी वाला काम कर रहे हैं, मेरे पास लेब्रा फीमेल 3 मंथ की है, उसका वेट कितना होना चाहिए? अभी 5.5 kg है, ड्रूस सूट नहीं करता, उसे लूज टूल हो जाता है सर। 3.5 महीने में लेब्राडोर कम से कम 8 kg तो होना चाहिए, अभी आप देख लो कितना पीछे हो। अगर ड्रूस नहीं सूट करता तो पेडिग्री आप ट्राई कर सकते हो, रॉयल कैन आप ट्राई कर सकते हो, स्मार्ट हार्ट भी आप ट्राई कर सकते हो, उसका रिजल्ट भी अच्छा है। राइट प्रीतम चौहान, व्हाट इज द आइडल वेट ऑफ 6 मंथ ओल्ड जीआईडी फीमेल? हाउ मच? 6 मंथ ओल्ड जीआईडी आइडल वेट मेल फीमेल? फीमेल 15-20 के बीच। निकेत रॉड सर जी, पपी का मुंबई में डिलीवरी चार्जेस कितना होगा बाय एयर? ये कुछ अराउंड 10,000 के आसपास। अक्षय परब सर, सर मैं स्टूडेंट हूँ, ब्रीडिंग के पर्पस से हस्की लेना चाहता हूँ, मुंबई से हूँ सर, मैं एवरेज ब्रीडिंग के लिए। नो, आप इतनी महंगी ब्रीड के साथ ब्रीडिंग नहीं स्टार्ट कर सकते, स्पेशली अगर आप स्टूडेंट हो और न्यूअर। मोस्टली क्या है कि आप छोटी ब्रीड से स्टार्ट करो, शिजू ये ब्रीड काफी चलन में है, लासेप्सो काफी डिमांड में है, पग बीगल, ये छोटी ब्रीडों को आप मैनेज भी बड़े आसानी से कर पाओगे, इनका डिमांड भी ज्यादा है। अगर आपके मान लीजिए आपके घर में पग हैं और आपके घर में हस्की हैं, पग आपके बच्चे पहले बिक जाएंगे, हस्की को कोई जब सोचेगा 20-30-40-50,000 रुपया खर्चना तो वो 2 बार ही सोचेगा, लेकिन पग की जो डिमांड होती है 10-12 बड़े आराम से लोग ले लेते हैं और काफी अच्छा चलन में भी है वो। तो प्लीज बड़ी महंगी ब्रीड से स्टार्ट मत कीजिए माय फ्रेंड, आई रिक्वेस्ट यू। सुनील रावत, आई एम कॉमर्स स्टूडेंट, कैन आई ओपन क्लिनिक, काइंडली सजेस्ट एनी कोर्स सर? बिल्कुल सर, आप अपनी डिग्री कंप्लीट कीजिए, आप स्टार्ट कर सकते हो। सर आगे है प्रेफुल सिंबल, मेरा सर मेरा मोस्ट इम्पोर्टेंट क्या होती है कि अगर तो आप कुछ इसमें जो मेडिकल जो पेट शॉप अगर है ना, इसमें कुछ दवाइयां ऐसी होती हैं जो ड्रग्स में आती हैं, वो मेडिकल स्टूडेंट ही रख सकते हैं, लेकिन बहुत सारी इसमें ऐसी दवाइयां इनकी जो स्पेशली पेट की अगर बात करें हो, यहाँ पर बहुत सारी ऐसी दवाइयां हैं जो कि अगर आपने नॉन मेडिकल भी रखा है तो भी आप काम कर सकते हो। तो इट डिपेंड है कि कौन सी आप प्रोडक्ट रखकर सेल कर सकते हो, कौन सा नहीं। सर प्रफुल सिंबल, सर मेरा डॉग पोटी खा रहा है, जीआईडी है लॉन्ग कोट सर, क्या कर बोले? माय फ्रेंड, यहाँ तो डिवॉर्मिंग का इशू होगा, पेट के कीड़ों की दवाई प्रॉपर सही नहीं दी जा रही, या सेकंड सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है डिवॉर्मिंग जो है, एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम डिवॉर्मिंग होता है पेट के कीड़ों की दवाई, सेकंड कैल्शियम
किस कंपनी का कैल्शियम किस मात्रा में आप दे रहे हो, क्या वो काम कर रहा है कि नहीं कर रहा, या आप अंडर डोज अंडर वेट वेट के हिसाब से नहीं डोज दे पा रहे, क्या या क्या एक्स वाई जेड क्या अदर इशू है वो मालूम नहीं है। लेकिन दो भी कारण है, पेट के कीड़ों की दवाई ना देना सही तरीके के साथ, दूसरा होता है कैल्शियम ना देना प्रॉपर डोज के साथ। आशीष राय का सर सवाल है सर, इनका डॉग है 3 मंथ 20 डेज का, 16 kg वेट है, फ्रेंच मस्टिफ, ठीक है सर? गोइंग गुड माय फ्रेंड। आगे सर सवर वासिन, व्हाट आर द प्राइसेस ऑफ बीगल एंड शिजू? बीगल फीमेल स्टार्ट होती है कुछ 10-12-15, शिजू फीमेल स्टार्ट होती है 15-18-20। मेल की बात करें तो ये भी 20-22 से स्टार्ट होता है, बीगल भी 20-22 से स्टार्ट होता है, बाकी डिपेंड होता है मार्किंग के ऊपर और इनकी मार्किंग के ऊपर भी। विनोद गर्ग, डॉग फूड पर वीडियो बनाओ सर प्लीज। कल मैंने एक बहुत ही नाइस वीडियो बनाया था कि आप कैसे अभी जो आने वाला सीजन है मानसून का उसमें कैसे फीड मैनेज कर सकते हो। वैसे ऑलरेडी मेरे 8 वीडियोस हैं जो ओनली एंड ओनली डॉग फीड के ऊपर हैं, कौन से फीड में सीजन में कौन सी डॉग फीड देनी चाहिए, किस ब्रीड को कौन सी सूट करती है, किस ब्रीड में फीड में कितना फैट प्रोटीन है, बहुत सारे सैंपल से एक हाथ जोड़कर बेनती है। एप्लीकेशन सर डाउनलोड कीजिए, आईफोन या एंड्रॉइड फोन दोनों पर हमारा ऐप है, तो प्लीज वहां पर आप सर्च कीजिए डॉग फीड ओनली, आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे। यश कड़ाना सर, व्हाट इज द प्राइस ऑफ अमेरिकन बुली? स्टार्टिंग डिपेंड क्वालिटी सर, कलर कोडिंग या आंखों के कलर के ऊपर डिपेंड है। ब्लू कलर ब्लू आइस वाला लगभग 20 के आसपास से शुरू होता है मेल, 15 के आसपास से फीमेल। अगर सर आशीष जैन, हेलो सर गुड टू सी यू अगेन, कीप इन गुड वर्क गोइंग सर। थैंक यू वेरी मच। तेजस रारे, भाई रॉटवेलर की प्राइस क्या है? सर 15 के आसपास से स्टार्ट होता है बढ़िया वाला। फ्रेंड दैट्स ऑल फॉर टुडे, सी यू अगेन थर्सडे मिलते हैं। तो अगेन वन मोर टाइम अगेन ईद मुबारक माय फ्रेंड एंड टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। हमारे ऐसा ही भाईचारा प्यार बना रहे, हमारा इंडिया गोइंग गुड एंड ग्रेट एंड बिकम वेरी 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 जून सुपर पावर। तो प्लीज अपनी इमेज बनाए रखने के लिए हमें ऐसे प्यार से रहना है, हर त्यौहार मिलकर सेलिब्रेट करना है, बिकॉज रब वो एक ही है, एक ही है राम, एक ही रहीम, एक ही वाहिगुरु, सब कुछ एक है। तो प्लस एक और रिक्वेस्ट, लेडीज की रिस्पेक्ट वुमेन्स की रिस्पेक्ट जरूर कीजिए, उनको भी प्रॉपर हर राइट्स हर रूल्स में हमारी तरह इक्वल्स हैं, हमें उनको इक्वल ही देखना है माई फ्रेंड। तो प्लीज टेक केयर ऑलवेज योर सेल्फ, गर्मी बहुत बढ़ रही है, बच्चों का ध्यान रखिए माई फ्रेंड, अगर ज़्यादा जरूरी नहीं है तो दोपहर को मत घर से बाहर निकलिए। तो जल्दी से आप कोई भी ब्रीड ले रहे हो, पेट ले रहे हो तो जरूर लीजिए, अगर आप घर में फ्री बैठे हो, आपका थोड़ा सा स्ट्रेस बस्टिंग प्रॉब्लम है तो ये है हमारे फ्रेंड हमें उन प्रॉब्लम से निकालने वाले। और जो मेरे फ्रेंड पेट रखते हैं वो कभी भी डिप्रेशन में नहीं जाते, चाहे कितनी बड़ी प्रॉब्लम हो, ये हमें बहुत कॉन्फिडेंस देते हैं हर प्रॉब्लम को फेस करने में। तो टेक केयर ऑफ योरसेल्फ माय फ्रेंड, जल्दी से पेट लीजिए, किसी भी कहीं से भी लीजिए लेकिन जरूर लीजिए। अगर कोई आपको प्रॉब्लम है नहीं बात समझ आ रही तो हमारी एप्लीकेशन हमारी ऐप भोला शोला जरूर डाउनलोड कीजिए, आईफोन एंड्रॉइड फोन, आपके सारे सवालों के जवाब है वहाँ पर। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग एंड टेक केयर, गुड ब्लेस यू बाय, हैव ए वेरी वेरी नाइस इवनिंग एंड वेयर ए हेल्थी फ्यूचर हैड माय फ्रेंड, बाय, थैंक यू।